السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. سب سے پہلے ہر طرح کی حمد و ثنا، تعریف اور توصیف اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے، جس کے فضل و احسان سے قرآن کی تفسیر کی اس مجلس میں ہم جمع ہوئے ہیں. اللہ تعالی ہمارے یہاں جمع ہونے کو قبول فرمائے. اس مجلس میں گزارے گئے ہمارے اوقات لمحات کو اللہ رب العالمین نیکیوں کے پڑھنے میں قیامت کے دن وزن ڈالنے کا باعث بنائے. اللہ تعالی اس مجلس کو ہمارے لیے گناہوں کی مغفرت کا، برائیوں کو مٹا دینے کا سبب بنائے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے علم سے ہمارے سینوں کو منور کر دے، قرآن کی آیات کو سمجھنے، ان میں غور و فکر کرنے اور ان کو اپنی دعوت کی بنیاد بنانے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ قرآن کے حقوق ادا کرنے کی ہم کو توفیق دے، قرآن کو ہمارے سینوں کا نور بنا دے، ہمارے غموں اور ہماری پریشانیوں کا علاج بنا دے. سورہ بقرہ کی تفسیر کا سلسلہ ہمارا جاری تھا، اور سورہ بقرہ کی تفسیر میں ہم خاص طور پہ یہود و نصارہ سے متعلق جو آیتیں ہیں وہ ہم پڑھ رہے ہیں، اور پچھلی آیتوں میں بھی اللہ رب العالمین نے یہود و نصارہ سے متعلق گفتگو کی، اور اللہ رب العالمین نے پچھلی آیتوں میں بنیادی طور پہ اسی بات کو موضوع بنایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو دین تھا وہ دین حنیف تھا. یہود اور نصارہ ان کا جو دین ہے یہ بدعتی دین ہے، انہوں نے حضرت ابراہیم کا دین چھوڑ کر کے اپنے راستے حضرت ابراہیم سے الگ کر لیے ہیں، لہٰذا یہ حضرت ابراہیم کے سچے متبع نہیں ہیں، یہ حضرت ابراہیم کی اتباع کرنے والے نہیں ہیں. یہ کتنا بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اتباع کی دعوی داری کر لیں، حقیقت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بہت دور ہیں، حضرت ابراہیم کے راستے سے دور ہیں. حضرت ابراہیم کا راستہ حنیفیت کا راستہ تھا، توحید کا راستہ تھا، خالص اللہ رب العالمین کی طرف متوجہ ہونے کا راستہ تھا، اور ان کے دین کو چھوڑ کر کے یہود و نصارہ نے اپنے نئے نئے دین ایجاد کر لیے. حضرت ابراہیم کا دین تو اللہ کی طرف سے اتارا ہوا دین تھا، یہود و نصارہ کا جو دین ہے وہ اللہ کی طرف سے اتارا نہیں ہے، بلکہ انہوں نے اپنی خواہشات سے اس دین کو گڑھ لیا ہے. اللہ تعالیٰ اسی ذکر کو آگے بڑھا رہا ہے. اللہ فرما رہے ہیں وقالو کونو ہودن او نصارا تہتدوا. وقالو، یہ لوگ کہتے ہیں، کونو ہودن او نصارا، ہو جاؤ ہودن یعنی یہودی، او نصارا یا نصرانی عیسائی، تہتدوا، تم ہدایت پر آ جاؤ گے. یہودیوں کا یہ دعویٰ ہے کہ تم یہودی ہو جاؤ گے تب تم ہدایت پر آ سکو گے، نصارہ کا یہ دعویٰ ہے کہ تم نصرانی ہو جاؤ گے، عیسائی ہو جاؤ گے تو ہدایت پر آؤ گے. یہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دعوے کا ذکر کیا کہ یہ ہدایت کا معیار اپنے بدعی طریقوں قرار دیتے ہیں. انہوں نے جو بدعتیں دین میں ایجاد کر لیں، اپنی خواہشات سے جس چیز کو دین بنا لیا، اب اس دین کے بارے میں ان کی دعوے داری یہ ہے کہ جو ہمارا دین ہے، ہمارا بدعی دین ہے، ہمارا گڑھا ہوا دین ہے، اس دین کو جو مانے گا وہی ہدایت پر ہے، وہی اللہ تعالیٰ تک پہنچ سکے گا، اللہ تعالیٰ اسی سے خوش ہوگا. اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کا واحد ذریعہ یہ بچا ہے کہ ہمارے دین پر آ جاؤ. قالو کونو ہودن او نصارا، یہ کہتے ہیں کہ یہودی ہو جاؤ یا نصرانی بن جاؤ تو تم ہدایت پر آ جاؤ گے. اس کا یہ مطلب نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہود اور نصارا یہ دونوں کوئی آپشن دیتے ہیں لوگوں کو، کہ یہود کہتے ہیں کہ چاہے یہودی اور نصرانی بن جاؤ تو ہدایت پر آ جاؤ گے، یا عیسائی کہتے ہیں کہ تم چاہے یہودی یا عیسائی بناؤ تو ہدایت پر آ جاؤ گے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے دونوں کا ذکر ایک ساتھ اس معنی میں کیا ہے کہ یہودی تو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ تم یہودی ہو جاؤ گے تبھی تم ہدایت پر آ سکتے ہو، اور جو نصرانی ہیں، عیسائی، کرسچنز، وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ تم کرسچن ہو جاؤ اور دین نصارہ کو اختیار کر لو تبھی تم ہدایت پر آ سکو گے. قل، اللہ کے نبی سے کہا جا رہا ہے، آپ کہہ دیجئے، بل ملت ابراہیم حنیفا، بلکہ ملت ابراہیم کی پیروی کرو، ملت ابراہیم کے راستے پر آ جاؤ، ملت ابراہیم کے متبع بن جاؤ، حنیفہ، جو کہ حنیف تھے. حنیف کا مطلب ہوتا ہے ہر طرح کے باطل کو چھوڑ کر کے حق کی طرف مائل ہو جانے والا، حق کی طرف فوکس کرنے والا، اللہ کو فوکس کرنے والا، اللہ کے لیے اپنے آپ کو خالص کر دینے والا، حنیفہ. اللہ کے رسول سے کہا جا رہا ہے کہ یہودیت یا نصرانیت یہ ہدایت کا راستہ نہیں ہے، بلکہ ملت ابراہیم یہ ہدایت کا راستہ ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دین یہ ہدایت کا راستہ ہے. وما کان من المشرکین، اور ابراہیم مشرک نہیں تھے، یعنی تمہارے جو دعوے ہیں، تمہارا جو دین ہے وہ تو شرک کا دین ہے، وہ تو کفر کا دین ہے، اور ابراہیم نے کبھی زندگی میں شرک نہیں کیا. ابراہیم علیہ السلام کی سب سے بڑی عظمت یہی ہے،
और मैंने इससे पहले भी दुरूस में आपको ये बताया है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तारीफ में जो बार बार एक कलिमा आता है वो माकाना मिनल मुशरिकीन, कि वो एक शिरकिया माहौल में रह करके एक मुशरिक कौम, मुशरिक खानदान, मुशरिक तहजीब, मुशरिक बादशाह, सारा जो उनका इर्द गिर्द का माहौल था वो शिर्क का माहौल था, इसके बावजूद उन्होंने कभी जिंदगी में शिर्क नहीं किया। तो उनका दीन शिर्क से पाक है, यहूदो नसारा का दीन शिर्क से गंदा हो चुका है, मुशरिकीन मक्का का दीन, उन्होंने शिर्क से इस दीन को गंदा कर दिया है, और जो रास्ता शिर्क का रास्ता हो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का रास्ता कैसे हो सकता है। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे फरमाया कि वकालू कूनु हूदन औ नसारा तहतदू, कि ये लोग ये कहते हैं कि यहूद और नसरानी होने में ही हिदायत पर है, हिदायत है, तुम कहो कि हिदायत का रास्ता यहूद और नसारा का रास्ता नहीं है, हिदायत का रास्ता हजरत इब्राहिम का रास्ता है, हनीफन, जो यकसू होने वाले थे, हर चीज से रिश्ता तोड़ करके अल्लाह पे फोकस करने वाले थे, वमा काना मिल मुशरिकीन, और वो मुशरिक नहीं थे। अब ये मिल्लत इब्राहिम, एक सवाल ये पैदा होता है मिल्लत यहाँ पे मनसूख क्यों आया है, तो उलमा ने कहा है कि यहाँ पे मिल्लत इब्राहिम का मतलब होता है नत्तबे मिल्लत इब्राहिम, क्योंकि आप ये जानते हैं जो हमारे अरबी की जबान से थोड़ी बहुत वाकफियत रखने वाले तलबा हैं, ये उनके लिए है कि मिल्लता में जो जबर आया है, तो सवाल ये पैदा होता है यहाँ पर कौन सा आमिल है जिसने मिल्लता को मनसूख किया है, मनसूख कैसे हो गया मिल्लता, जाहिर सी बात है कोई यहाँ पर वो मिल्लता के लिए कोई उससे पहले कोई फेल नहीं है, जिस फेल के बारे में हम कह सकें कि इस फेल ने मिल्लता को मनसूख किया है, और वो फेल जो है मिल्लता का फाइल है और मफूल मिल्लता बना है, क्योंकि मिल्लता के ऊपर जो जबर लगा हुआ है वो इस बात की अलामत है कि मफूल है, और उससे पहले कोई ऐसा फाइल नहीं है जिसको हम करार दे सकें कि उस फाइल और उस फेल का मिल्लता मफूल है, मिल्लता से पहले कुछ फेल नहीं है, जाहिर में कोई फेल नहीं है जिसका मफूल हम मिल्लता को करार दे सकें, तो हमको लाजिमन यहाँ पर किसी न किसी फेल को मानना पड़ेगा कि कोई फेल यहाँ पर है जो जिक्र नहीं किया गया, हजफ कर दिया गया है। तो हम कह सकते हैं बल नत्तबे मिल्लत इब्राहिम हनीफा, यहाँ पे नत्तबे फेल जो है वो महजूफ है कि हम तो इत्तबा करेंगे मिल्लत इब्राहिम की, हम तो इत्तबा करेंगे मिल्लत इब्राहिम की, तो इस एतबार से नत्तबे फेल और दहनो जमीर फाइल और मिल्लता उसका मफूल है। या ये भी हम कह सकते हैं अलजिमो मिल्लत इब्राहिम, बल्कि तुम ये कहो कि मिल्लत इब्राहिम को लाजिम पकड़ो, मिल्लत इसमें भी जो है वो मिल्लता मफूल बन जाएगा। बहरहाल तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया कुल बल मिल्लत इब्राहिम हनीफा। अब इस आयत में हमारे लिए बहुत सारे फायदे हैं। सबसे पहले फायदे की बात तो है कि आप ये देखें हर जमाने में ये होता है ना कि बातिल जो है वो हमेशा अपने दीन की तरफ लोगों को बुला रहा होता है, बातिल जो है वो बातिल की दावत देता है, और बातिल जो है वो अपने प्रोपेगेंडे के जरिए से, वसाइल के जरिए से ये दावा करता है कि हिदायत का रास्ता उसी का रास्ता है। दुनिया में हर बातिल जो है वो अपने आप को हक पर समझता है, जो हत्ता की दीन का इनकार करने वाले मुल्हिद हैं वो भी कहते हैं कि हमारा रास्ता ही हिदायत का रास्ता है। फिर अलग अलग अदियान के मानने वाले हर दीन का दावेदार यही कहेगा कि मेरा ही दीन बरहक दीन है, हिदायत वाला दीन है। तो बातिल अपने दीन का प्रचार करते हैं, उसके लिए वसाइल का इस्तेमाल करते हैं, वो ये दावा करते हैं कि हम ही हिदायत पर हैं। इसलिए अहले ईमान के लिए बहुत जरूरी है कि महज दावे पर किसी के दावे को तस्लीम करके उसके पीछे चलना ना शुरू कर दो, बल्कि दावों के पीछे दलाइल का जायजा लो कि जिन दावों दलीलों की बुनियाद पर यह दावा किया जा रहा है वो दलाइल कितने पुख्ता हैं। वरना आप दुनिया में देखेंगे हर मजहब का मानने वाला कुल्लु हिज़्बिन बिमा लदैहिम फरीहून, अल्लाह ताला ने फरमाया कि हर जमात जो भी उनके पास दीन है उससे वो खुश हैं, हर जमात, हर मसलक, हर मकतबे फिक्र उसके पास दीन के नाम पे जो कुछ भी है वो उसी में खुश है, चाहे वो कितना ही अक्ल और शरीयत के परे हो, चाहे वो कितना ही इलॉजिकल क्यों ना हो, लेकिन हर इंसान जिस मजहब से और जिस मकतबे फिक्र से मुतालिक है उसी को वो हिदायत का रास्ता मानता है। तो यहूद नसारा का भी ये दावा था कि हम हिदायत पर हैं, और वो अपने दावे में जो दलीलें देते थे वो दलीलें बहुत कमजोर थी। कुल बल मिल्लत इब्राहिम हनीफा, तो कह दीजिए कि नहीं बल्कि मिल्लत इब्राहिम हनीफा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत ही असल मिल्लत है जिसकी हम इत्तेबा करते हैं, और माकाना मिल मुशरिकीन, और मुशरिक नहीं है, यानी यहूद और नसारा ये तो मुशरिक है, जो मुशरिक हो वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दिन पर कैसे हो सकता है। फरमाया कुलू आमन्ना बिल्लाह, तुम सब कह दो आमन्ना बिल्लाह, हम तो ईमान लाए अल्लाह पर, वमा उन्ज़िला इलैना, और जो हम पर नाजिल किया गया है, हमारी तरफ नाजिल किया गया है उस पर हम ईमान लेकर गया है, वमा उन्ज़िला इला इब्राहिम, और जो कुछ नाजिल किया गया है इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर, व इस्माइला और इस्माइल अलैहिस्सलाम पर, व इसहाका और इसहाक अलैहिस्सलाम पर, व याकूबा और याकूब पर, वल असबात और उनकी औलाद पर,
वमा उतिया मूसा व ईसा, और जो कुछ दिया गया था मूसा को और ईसा को, हम इन सारी चीजों पर ईमान लेकर के आए। वमा उतिया नबियून मिन रब्बिहिम, और जो भी नबियों को उनके रब की तरफ से दिया गया, ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम, हम नहीं फर्क करते इन नबियों में से किसी के दरमियान, व नहनु लहु मुस्लिमून, और हम अल्लाह रब्बुल आलमीन ही पर के अल्लाह रब्बुल आलमीन ही के फरमा बरदार बनने वाले हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए इताअत गुजार बनने वाले। यहाँ पूरी उम्मत मुस्लिमा को कहा जा रहा है कि जब तुमको शिर्क की तरफ बुलाया जाए, जब तुमको किसी इस्लाम को छोड़कर किसी और दीन की तरफ तुमको बुलाया जाए, तो तुम्हारा जबान से कहना क्या होना चाहिए। जब यहूद नसारा ये दावा करें कि हमारा दीन हिदायत का दीन है, तो तुम क्या कहो? कूलू, कहो आमन्ना बिल्लाह, हम तो ईमान लाए अल्लाह पर, वमा उन्ज़िला इलैना, और उस चीज पर भी ईमान लाए जो अल्लाह ने हमारी तरफ नाजिल किया। हमारी तरफ क्या नाजिल किया? कुरान नाजिल किया। क्योंकि हमारे और मुशरिकीन यहूद व नसारा के दरमियान बुनियादी फर्क क्या है कि वो उस चीज पर ईमान नहीं लाते जिस पर जो अल्लाह ताला ने हमारी तरफ यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ नाजिल किया, उस पर वो ईमान नहीं लाते। तो जो सबसे पहले फर्क है हमारे और उनके दरमियान, उसको जिक्र किया कि हमारे और तुम्हारे दरमियान फर्क ये है कि हम तो आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम पर जो कुछ नाजिल हुआ उस पर भी ईमान ले आए, तुम उस पर ईमान नहीं ला रहे हो। तो हमारा और तुम्हारा रास्ता जुदा है, तुम हिदायत का दावेदारी कर रहे हो कि तुम्हारे दिन को मानना है, और हम ये कह रहे हैं कि हम जो अल्लाह ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया और उनके जरिए से हम पर नाजिल किया, वमा उन्ज़िला इलैना, हमारी तरफ नाजिल किया। क्योंकि अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो दीन, जो किताब, जो शरीयत नाजिल की, वो कयामत तक आने वाले हर इंसान के लिए नाजिल की। तो वमा उन्ज़िला इलैना का मतलब हम कयामत तक आने वाले हर इंसान के लिए वो किताब अल्लाह ने हिदायत के तौर पर नाजिल की थी, हम उस पर ईमान लाए हैं। वमा उन्ज़िला इला इब्राहिम, और जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ, हज़रत इब्राहिम पर क्या नाजिल हुआ? सुहुफ़ इब्राहिम। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सहीफों का जिक्र किया है। वह इस्माइला, और इस्माइल इस्लाम पर नाजिल हुआ, कौन सी किताब नाजिल हुई, उस किताब का क्या नाम था, इसका हमको कहीं जिक्र नहीं मिलता, लेकिन क्योंकि कुरान मजीद ये बयान कर रहा है कि इस्माइल इस्लाम पर भी नाजिल की गई थी कोई किताब, तो हम उसको तस्लीम करते हैं कि कोई किताब उन पर भी नाजिल हुई थी, हमको नहीं पता कौन थी। वह इसहाक, और इसहाक अलैहिस्सलाम पर, व याकूबा, और याकूब अलैहिस्सलाम पर, व असबाता, और असबात यानी उनकी औलाद पर, पूरी बनी इसराइल पर, वमा ऊतिया मूसा व ईसा। अब यहाँ पे जरा सा एक चेंज कर दिया गया तरीका, वमा उन्ज़िला की बजाय वमा उतिया कहा गया, तो वमा उतिया का मतलब जो दिया गया मूसा अलैहिस्सलाम को, मूसा व ईसा। अब यहाँ पे एक सवाल ये पैदा होता है, इससे पहले वाले अल्फाज में उन्ज़िला आया और यहाँ पे उतिया आया, दोनों में फर्क क्या है? अल्लाह ताला ने ये ताबीर तब्दील क्यों कर दी? एक जगह पर उन्ज़िला कहा तो यहाँ पर वमा उन्ज़िला मूसा व ईसा क्यों नहीं कहा, यहाँ पर वमा उतिया क्यों कह दिया मूसा व ईसा? तो उल्मा ने ये बात लिखी है, शेख इब्न उसैमीन ने भी ये बात कही है कि इसमें उतिया लाने में यहाँ पर एक लफ्जी मकसद भी है और एक मानवी मकसद भी है। लफ्जी मकसद यह है कि मुसलसल वमा उन्ज़िला कहने से कलाम के अंदर बलागत में एक खराबी पैदा हो जाती है, यानी एक ही लफ्ज बार बार इस्तेमाल करना ये कलाम की बलागत के मनाफी है, जो एक एलिक्वेंस होता है कलाम के अंदर उसके मनाफी है। कि यानी एक आप देखते हैं ना कि कभी हम जबान में कोई लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो सेम लफ्ज बार बार दोहराना, क्योंकि वमा उन्ज़िला एक मरतबा यहाँ भी आ चुका था, फिर वमा उन्ज़िला एक मरतबा यहाँ भी आ चुका था, तो तीसरी मरतबा भी वमा उन्ज़िला ही कहा जाता तो क्या होता, बार बार उस चीज को दोहरा दिया जाता। और कलाम में एक ही लफ्ज बार बार दोहराना, एक ही कलिमा बार बार लेकर के आना, ये कलाम का जो एलिक्वेंस होता है, कलाम की जो बलागत होती है, कलाम का जो एक गुफ्तगू का जो एक मेयार होता है, उस अदबी मेयार के खिलाफ होता है। इसलिए अल्लाह ताला ने जरा सा ताबीर तब्दील कर दी, वमा उन्ज़िला की जगह वमा उतिया कह दिया। ये तो एक लफ्जी माना हो गया। और एक बात यहाँ पे भी कहेगी, क्योंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में बात हो रही है, अल्लाह ताला ने इनको खुसूसी तौर पे मौजज़ात दिए थे और यहूद व नसारा इन्हीं के पैरोकार होने के दावेदार थे, तो यहाँ पर एक आम लफ्ज ले आया गया। उन्ज़िला से तो सिर्फ वो किताबें जो है वो उन किताबों ही का बात जहन में आती है जो इन अंबिया को दी गई थी, यानी हम ईमान लाए उन किताबों और सहीफों पर जो हजरत इब्राहिम, हजरत इस्माइल, हजरत इसहाक और हजरत याकूब को दी गई थी, और उनके बाद आने वाले उनके औलाद में से अंबिया को दी गई थी। लेकिन उतिया में सिर्फ किताबें नहीं आती, उतिया में किताबों के साथ साथ वो निशानियां, आयात और मौजज़ात भी आ जाते हैं जो हजरत मूसा, हजरत ईसा को दिए गए थे। जैसे हजरत मूसा को बहुत सारे मौजज़ात दिए गए, उनको लाठी दी गई, उनको यद बैज़ा दिया गया, और फिर उन्होंने नौ निशानियां बनी इसराइल में जब वो फिरौन में काम की तो नौ निशानियां फिरौन के कौम के सामने रखी। फिर हजरत मूसा अलैहि सलाम जब बनी इसराइल को पार किया तो अल्लाह ताला ने बहुत सारी निशानियों का ज़ुहूर उनके हाथ से किया। तो सिर्फ हम हजरत मूसा अलैहि सलाम की किताबों पर ही नहीं, उनको दिए गए मौजज़ात और उनको दी गई आयतों पर भी ईमान लेकर के आते हैं। तो उतिया में उन्ज़िला के मुकाबले में ज्यादा वसअत है, ज्यादा गहराई है। उन्ज़िला में सिर्फ किताबें आती हैं जो किताबें उन पर नाजिल की गई, और उतिया में वो सारी चीजें आ गई जो उनको अता की गई थी हजरत मूसा को।
तो एक लफ्जी फर्क भी है और एक मानवी फर्क भी है। एक लफ्जी मकसद भी है कि वमा उन्जिला ये अगर बार बार आता तो कलाम में सकालत और एक बोझ हो जाता, एक ही कलमे को बार बार कलाम के अंदर लाना ये कलाम को उसके हुस्न को मांद कर देता है, उसका हुस्न कम हो जाता है, कलाम की खूबसूरती कम हो जाती है एक ही लफ्ज़ बार बार इस्तेमाल करने से। और मानवी तौर पर क्या फायदा है कि उतिया उन्जिला के मुकाबले में ज्यादा वसी है, ज्यादा ब्रॉड है, इसके मानी में ज्यादा गहराई है, क्योंकि उन्जिला में सिर्फ किताबों का जिक्र आता है कि जो किताबें इन पर नाजिल की गई, और उतिया में सिर्फ किताबों का जिक्र नहीं आता बल्कि उतिया के उमूम में किताबों के साथ साथ वो निशानियां भी शामिल हो जाती हैं जो हजरत मूसा और हजरत ईसा को दी गई थी। तो फरमाया वमा उतिया मूसा व ईसा, जो दिया गया मूसा को और ईसा को, यानी हम मूसा अलैहिस्सलाम को दी गई किताब पर भी ईमान लाते हैं, तौरात पर, और उनको दी गई निशानियों पर भी ईमान लाते हैं, यानी जो मुख्तलिफ निशानियां और मुजजात हजरत मूसा को दिए गए थे, ईसा, और हम ईमान लाते हैं हजरत ईसा पर, यानी हजरत ईसा को भी जो मुजजात दिए गए थे उस पर भी ईमान लेकर के आते हैं, और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जो किताब दी गई थी इंजील उस पर भी ईमान लाते हैं। वमा उतिय नबियूना मिन रब्बिहिम, और हम सारे नबियों को जो मुजजात और जो किताबें दी गई थी जिनका जिनका जिक्र आ गया है इजमाली तौर पर, उन पर इजमाली तौर पर ईमान लाते हैं। जिनका तफसीली जिक्र आया, किताब का नाम भी जिक्र कर दिया गया, तो हम तफसीली ईमान लेकर के आते हैं। तो हम सारे नबियों को मानने वाले, यहूद का मसला क्या है, वो मखसूस अंबिया को मानने वाले हैं, उनका एक मखसूस तरीक़ेकार है, वो अपने मखसूस तरीके की तरफ बुला रहे हैं। यहूद का नसारा का भी यही मसला है कि उनका एक मखसूस दीन है, एक मखसूस तरीक़ेकार है, और वो उस मखसूस दीन की तरफ हमको बुला रहे हैं। चंद नबिया नबी अंबिया जिनको वो मानते हैं और फिर जिन नबियों की शान में गुलू करते हैं, हमसे भी वो ये चाहते हैं कि बस तुम इन नबियों को मानो और इनकी शान में गुलू करो और इन नबियों को वैसा मानो जैसा हम मानते हैं। हम कहते नहीं, ना हम यहूदियों के रास्ते पे चलने वाले, ना नसरानियों के रास्ते पे चलने वाले, हम तो तमाम नबियों को मानने वाले हैं। हम अल्लाह पर ईमान ले आए, फिर अल्लाह ताला ने जो हमारे तरफ नाजिल किया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से, हम उस पर भी ईमान लेकर के आए, और हम अल्लाह के नबी से पहले जो अम्बिया आए थे हम ये भी ईमान रखते हैं कि उन पर भी जो किताबें नाजिल की गई थी हम उन पर भी ईमान लेके आते हैं, हम उनको भी रसूल मानते हैं। ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिनहुम, हम उनमें से किसी के दरमियान तफरीक नहीं करते। ये तफरीक वाली बात आ गया है कि पहले ये समझ लें, एक सवाल ये पैदा होता है ना कि तरतीब जमानी के एतबार से अगर देखें तो वमा उन्ज़िलना आखिर में आना चाहिए था, क्योंकि भाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सबसे आखिर में मबूस किए गए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सबसे आखिर में मबूस किए गए, तो वमा उन्ज़िला इलैना तो बाद में आना चाहिए, यानी जमानी तरतीब के एतबार से वमा उन्ज़िला इलैना बाद में आना चाहिए, और वमा उन्ज़िला इला इब्राहिम व इस्माइल इसहाक याकूब असबात मूसा ईसा अन्नबियून, इनका जिक्र पहले आना चाहिए, क्योंकि सारे नबी तो अल्लाह के रसूल से पहले भेजे गए, हजरत इब्राहिम हजरत इस्माइल हजरत इसहाक हजरत याकूब ये पहले आए थे और अल्लाह के नबी सबसे आखिर में आए। लेकिन जो सबसे आखिर में आया उसका जिक्र सबसे पहले क्यों कर दिया, वमा उन्ज़िला इलैना का जिक्र सबसे पहले क्यों आया और बाकी अंबिया का जिक्र बाद में क्यों आ रहा है, एक सवाल ये पैदा होता है। इसका जवाब एक तो ये है जो मैंने बताया कि असल हमारे और यहूद के दरमियान फर्क क्या है कि वो पुराने अंबिया के मानने के दावेदार हैं, हालांकि जैसा मानना चाहिए वैसा नहीं मानते, लेकिन फिर भी उन अंबिया को तो ये भी नबी मानते हैं। हमारे और उनके दरमियान क्योंकि सबसे बड़ा फर्क वमा उन्ज़िला इलैना के मामले में कि ये हजरत इब्राहिम इस्माइल इसहाक याकूब को तो नबी मानते हैं, उन पर नाजिल होने वाली किताबों पर ईमान लेकर आने के दावेदार हैं, लेकिन ये तो जो आखिरी नबी आए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम और जो उनके साथ हिदायत नाजिल की गई कुरान की शक्ल में, इस्लाम की शरीयत की शक्ल में, ये उसका इनकार करते हैं। तो हमारा उनसे असल इख्तिलाफ वमा उन्ज़िला इलैना पर था, इसलिए उसका जिक्र पहले किया। और दूसरी बात यह है कि हम जो दीगर अंबिया के बारे में हमारा ईमान है, तो हमारा ईमान जो है वो दिल में भी है, हमारा ईमान कि भाई हम दिल से ये तस्दीक करते हैं कि हजरत इब्राहिम हजरत इसहाक हजरत याकूब और बनी इसराइल के सारे अंबिया और हजरत मूसा ईसा, इनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किताबों से नवाजा, दिल में तस्दीक करते हैं, जबान से उसका इकरार भी करते हैं। लेकिन जब अमल की बात आती है तो अमल हम उस शरीयत पर करते हैं जो सबसे आखिरी नबी पर, यानी वमा उन्ज़िला इलैना पर, इन सारी चीजों पर, यानी वमा उन्ज़िला इलैना पर हमारा ईमान जो है वो ईमान बिल कौल, ईमान बिल कल्ब भी है, ईमान बिल कौल भी है और ईमान बिल अमल भी है, यानी हम अमल भी करते हैं, हम जबान से भी मानते हैं और हम दिल में तस्दीक भी करते हैं। लेकिन जो पुराने अंबिया पे नाजिल होने वाली शरीयतें और किताबें हैं वो अल्लाह ताला ने उनको क्योंकि मनसूख कर दिया तो उस पर हम अमल नहीं करते। अमल हम किस पे करते हैं, उन्ज़िला इलैना पे, इसलिए उन्ज़िला इलैना का जिक्र जो है वो पहले आ गया, क्योंकि हमारा असल ताल्लुक तो वमा उन्ज़िला इलैना से है और उसी उन्ज़िला इलैना यानी वो किताबें और वो हिदायत जो हम पर नाजिल की गई, हमारी तरफ नाजिल की गई, उन्हीं की बुनियाद पर हम हजरत इब्राहिम हजरत इस्माइल हजरत इसहाक याकूब असबात और सारे अंबिया को नबी मानते हैं।
नबी होना यानी इनका नबी होना भी हमको कैसे पता चला, वमा उन्जिला इलैना से पता चला, अल्लाह ने जब किताब नाजिल की और उस किताब में इन अंबिया का जिक्र आया तो हमको पता चला कि ये अंबिया भी अल्लाह की तरफ से भेजे गए थे। तो क्योंकि कुरान जो है वो मुहैमिन है, वो निगरान है, वो सबसे बड़ी दलील है अल्लाह ताला की तरफ से, तो इसलिए वमा उन्जिला इलैना का जिक्र पहले आया। गरचे तरतीब के एतबार से सबसे आखिर में कुरान मजीद नाजिल हुआ, शर्फ के एतबार से हमसे जो ताल्लुक कुरान का है उसके एतबार से इसका जिक्र पहले आ गया। तो ये एक सवाल का जवाब था कि वहां उजले लेना तारीख के एतबार से तो बाद में आना चाहिए लेकिन तरतीब में ये पहले क्यों आया। ला नुफर्रिकु बैन अहद मिनहुम, अब ये बहुत अहम कलिमा है और हमारे अकीदे का बहुत अहम जुज है, ला नुफर्रिकु बैन अहद मिनहुम, कि ये जितने भी अंबिया अल्लाह ताला ने भेजे हम उनके दरमियान तफरीक नहीं करते। अब कोई सवाल कर सकता है कहाँ तफरीक नहीं करते, तुम तो तफरीक करते हो, तुम जो है वो अंबिया के दरमियान हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम को सबसे अफजल नबी मानते हो, तुम जो है वो ये कहते हो कि रसूलों का मरतबा नबियों से बुलंद है और रसूलों में सबसे अफजल उलुल अज़्मी मिन रसूल हैं और उन रसूलों में भी उलुल अज़्मी मिन रसूल जो पांच रसूल हैं उनमें से भी हजरत इब्राहिम अल्लाह के नबी का मरतबा बहुत बुलंद है और इन दोनों में भी अल्लाह के रसूल का मरतबा बहुत बुलंद है। तो हम तुम कोई ये सवाल कर सकते हैं कि तुम तो तफरीक करते हो, तो अल्लाह ताला ने ये क्यों फरमाया ला नुफर्रिकु बैन अहद मिनहुम, इसकी वजह ये कि तफरीक और तफदील दोनों चीजों में फर्क है। तफरीक करना और तफदील करना दोनों चीजों में फर्क है। तफरीक जो यहाँ पर मुराद है कि हम तफरीक नहीं करते, उससे मुराद क्या है, ला नुफर्रिकु फिल ईमान, देखिए मैंने यहाँ पे कहीं नीचे लिखा था ला नुफर्रिकु बैन अहद मिनहुम ऐ फिल ईमान, हम ईमान के मामले में इन दो इन सारे अंबिया के दरमियान कोई तफरीक नहीं करते। मतलब क्या है कि हम सारे नबियों को अल्लाह का नबी मानते हैं, हम किसी को नबी मानने के मामले में तफरीक नहीं करते। क्योंकि यहाँ गुफ्तगू किन लोगों के हवाले से हो रही है, यहूद और नसारा के हवाले से हो रही है। यहूद जिन्होंने हजरत मूसा तक के तो सारे नबियों को नबी माना, या गालिबन हजरत लूत को भी जो यहूदी थे उस जमाने के, आज के जमाने के भी, हजरत लूत को भी नबी नहीं मानते थे। तो हजरत क्योंकि हजरत लूत सलाम के खानदान से इनके कुछ अपनी जाति चपकलश थी, तो यहूद जो है वो तो हजरत ईसा अलैहि सलाम को नबी नहीं मानते, मोहम्मद रसूलुल्लाह को नबी नहीं मानते, हजरत लूत को नबी नहीं मानते। तो वो यहूद कुछ नबियों को नबी मान रहे हैं, कुछ नबियों को नबी मानने से इनकार कर दे रहे हैं। ईसा अलैहि सलाम को मानने वाले जो नसरानी है वो हजरत ईसा तक सबको नबी मान रहे हैं लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी नहीं मान रहे हैं। तो ये क्या कर रहे हैं, ये नबियों में तफरीक कर रहे हैं, बास पर ईमान ला रहे हैं और बास पर ईमान नहीं ला रहे, नोमिनो विवादी वनक फुरु विवाद, हाँ बास पर ईमान ला रहे हैं और बास का इनकार कर रहे हैं। तो उनकी इस रविश के मुकाबले में मुसलमानों से कहा जा रहा है कि तुम कहो ला नुफर्रिकु बैन अहद मिनहुम, हम उनमें से किसी के दरमियान तफरीक नहीं करते, यानी ईमान लाने के मामले में हम फर्क नहीं करते कि फला को नबी मानेंगे फला को नहीं मानेंगे, हम सारे अंबिया को नबी मानते हैं, अल्लाह हजरत आदम से लेकर के मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक अल्लाह ताला ने जितने नबियों को भेजा हम सबकी नबूवत को तस्लीम करते हैं। ना सिर्फ तस्लीम करते हैं बल्कि हमारे यहाँ तो ईमान का लाजमी जुज है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ईमान के अरकान बताए उसमें से लाजमी रुकन यह है ईमान बिल रसूल, तमाम रसूलों पर ईमान लाना, तमाम अंबिया पर ईमान लाना। किसी एक भी रिसालत का अगर कोई इनकार कर दे, साबित शुदा नबूवत का इनकार कर दे, वो मुसलमान नहीं रह जाता। कोई आदमी अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम को रसूल मान रहा है, हजरत ईसा की नबूवत का इनकार कर दे, वो मुसलमान नहीं रह जाएगा। कोई शख्स अगर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत का इनकार कर दे, मुसलमान नहीं रह जाएगा। हजरत आदम की नबूवत का इनकार कर दे, वो मुसलमान नहीं रह जाएगा। तो हम तफरीक नहीं करते का मतलब क्या होता है, हम ईमान लाने में तफरीक नहीं करते, ईमान लेने के मामले में डिवाइड नहीं करते कि बाज एक जमात को तो हम ईमान लेके आएंगे और एक जमात का इनकार करेंगे। तो ये क्योंकि एक खास कॉन्टेक्स्ट में ये बात हो रही है, यहूदियों को मुखातब करके कहा जा रहा है, नसरानियों को मुखातब करके कहा जा रहा है, लिहाजा उन पर ये तान है कि तुम नबियों में तफरीक करते हो, तुम सारे नबियों की नबूवत को तस्लीम नहीं करते हो, बाज नबियों को नबी मानते हो, बाज नबियों की नबूवत का इनकार करते हो। हम हमारा तरीका हमारी रविश तुम्हारी तरह नहीं है, हमारा रास्ता तुम्हारे रास्ते की तरह नहीं है, हमारा रास्ता यह है कि अल्लाह ताला ने जिन जिन अंबिया को दुनिया में अपनी नबूवत से सरफराज किया हम सारे नबियों को नबी मानते हैं, ला नुफर्रिकु बैन अहद मिनहुम, हम उनमें से किसी की नबूवत का इनकार नहीं करते। तो यहाँ तफरीक का मतलब यह है कि हम किसी की नबूवत का इनकार नहीं करते, वनहनु लहु मुस्लिमून। अच्छा यहाँ पे एक असबात का लफ्ज आया, असबात ये सिब्त की जमा है, सिब्त का बुनियादी तौर पर माना यह होता है इब्नुल बिन यानी नवासा। असलन सिब्त किसको कहते हैं, इब्न नवासे को कहते हैं, बेटी के बेटी का जो बेटा होता है उसको सिद्द कहा जाता है, इसलिए हजरत हसन को हजरत हुसैन को सिद्द रसूलुल्लाह कहते हैं, अल्लाह के रसूल के नवासे। लेकिन असबात का लफ्ज जब उमूमी माना में इस्तेमाल होते हैं तो इससे अबना मुराद होते हैं, औलाद मुराद होते हैं।
हाँ, तो हम असबात पर ईमान लाए, जो असबात पर नाजिल किया गया, मतलब हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद पर, यानी बनी इसराइल में जो अंबिया थे उन अंबिया पर जो किताबें नाजिल की गई उन पर भी हम ईमान लेकर के आए। अल्लाह ने कुरान मजीद में सूरह आराफ में फरमाया, मक्तअना हुम इसनतै अशरता असबातन उममा, कि हमने बनी इसराइल को 12 असबात में, 12 खानदानों में तकसीम कर दिया। तो यहाँ पे असबात से मुराद बनी इसराइल में जो अंबिया भेजे गए थे वो मुराद। वनहनु लहू मुस्लिमून, और हम अल्लाह रब्बुल आलमीन ही के लिए फरमा बरदारी करने वाले हैं। यानी हम, यानी ये कह रहे हैं कि हमारे फरमा बरदार हो जाओ, हमारे दीन पर आ जाओ। हम ये कह रहे हैं कि नहीं, हम तो अल्लाह ताला के लिए, तुम कह रहे हो कि यहूदी बन जाओ नसरानी बन जाओ, हम यहूदी और नसरानी बनने वाले नहीं हैं। नहनु लहू मुस्लिमून, हम अल्लाह पर की इताअत करने वाले हैं, अल्लाह के लिए इस्लाम कबूल करने वाले हैं। ये बड़ा, इस लफ्ज को जो है ना, नहनु लहू मुस्लिमून को, इससे पहली वाली जो आयतें गुजरी हैं उस आयत से अगर जोड़ के देखेंगे ना, तो इसका एक खास माना जो है ना वो समझ में आता है। इससे पहली वाली आयत में जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया था कि ये जो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की मौत का वक्त जब करीब आ गया, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने जमा किया था अपने बच्चों को, वो आयत जो पीछे गुजर चुकी है, तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों से पूछा था, हाँ, कि तुम किस पर किसकी इबादत करोगे। एक मिनट, हाँ, सूरह बकरा ही की जो आयत पीछे गुजरी है, आयत नंबर 133, फरमाया अम कुंतुम शुहदा इज हज़रा याकूब अल मौत, जब क्या तुम उस वक्त हाजिर थे जब याकूब को मौत का वक्त आया और उन्होंने अपने बच्चों से, ये बच्चे कौन हैं, ये बच्चे वही हैं जो बनी इसराइल के आबा व अजदाद हैं, है ना, बनी इसराइल की ये नस्ल हजरत याकूब ही से आगे बढ़ी। तो हजरत याकूब ने जब अपने बच्चों को जमा किया और पूछा मेरे बाद तुम किनकी इबादत करोगे, कालो नाबुदु इलाहा का व इलाहा अबाई, तो उन्होंने कहा हम आपके माबूद की इबादत करेंगे और आपके बाप दादा इब्राहिम इसहाक इब्राहिम इस्माइल और इसहाक की, इलाहन वाहिदा, जो अकेला माबूद है, वनहनु लहू मुस्लिमून, और हम उसी, उन्हीं के लिए, उसी के फरमा बरदार बनने वाले हैं। यहाँ पर जिक्र किया गया कि बनी इसराइल के जो आबा व अजदाद थे, यानी अभी जिन यहूदियों से नसरानियों से खिताब हो रहा है, इनके जो बाप दादा थे उन्होंने भी ये कहा था। उन्होंने ये नहीं कहा था कि हम यहूदी हैं या नसरानी हैं, उन्होंने कहा था मुस्लिम है, और अब मुसलमान भी कह रहे हैं वनहनु लहू मुस्लिमून, हम मुस्लिम हैं। यानी ना सिर्फ ये कि हम जो है वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मुत्तबे हैं, बल्कि जो तुम्हारे बाप दादा थे, बनी इसराइल के जो बाप दादा थे, जिस जिनसे बनी इसराइल की नस्ल चली, वो भी मुस्लिम थे। तो मुसलमान असल में उस रास्ते पर है जिस पर तुम्हारे बाप दादा थे। यहूदियों का सबसे ज्यादा घमंड यही था ना, और उनका सबसे बड़ा एक्सक्यूज यही था कि हम अपने बाप दादों के दीन को कैसे छोड़ दें। उनसे बताया जा रहा है तुम अपने बाप दादों के दीन को छोड़ चुके हो, तुम्हारे बाप दादों का जो दीन था वो तो वही दीन है जिस पर आज मुसलमान चल रहे हैं। उन्होंने भी खुद को मुस्लिम कहा था और ये मुसलमान भी खुद को मुस्लिम कहते हैं। तुम्हारे बाप दादों ने ये नहीं कहा था कि हम यहूदी हैं या नसरानी हैं। तो आज असलन तुम्हारे बाप दादों का जो रास्ता था उस पर भी चलने वाले मुसलमान ही हैं। तो दोनों का सेम लफ्ज अल्लाह ताला इस्तेमाल किया, नहनु लहू मुस्लिमून, और ये जो जो बनी इसराइल के जो बाप दादा थे उनके बारे में भी क्या फरमाया, वनहनु लहू मुस्लिमून। अच्छा, यहाँ पर इससे पहले भी मैं एक बहुत कायदा बता चुका हूँ कि ये लहू जो है वो जब मुस्लिमून से पहले आ गया तो इसमें हसर के माना पैदा हो गए कि हम सिर्फ अल्लाह की इत्तिबा करने वाले, हम सिर्फ अल्लाह की फरमाबरदारी करने वाले। तो ये फर्क कर कि तुम हमसे चाहते हो कि हम तुम्हारी इत्तिबा करें, तुम ये कहते हो कि हम तुम्हारे दीन पर आ जाएंगे तो हम हिदायत पर होंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ये कह रहा है कि इनसे कहो हम तुम्हारी इत्तिबा नहीं करेंगे, हम तुम्हारी फरमाबरदारी की इताअत करने वाले नहीं है। नहनु लहू मुस्लिमून, हम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के फरमाबरदार हैं। तो लहू जो है वो मुस्लिमून, यानी असलन ताबीर क्या होनी चाहिए थी, लहू मुस्लिमून के बाद आना चाहिए था, नहनु मुस्लिमून लहू, हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरमाबरदार हैं। लेकिन लहू को जब मुस्लिमून से पहले लाया गया, अब देखिए यहाँ पर जो मुतरजिम है उन्होंने भी वो तर्जमे में उसका लिहाज नहीं किया है, लेकिन मुस्लिमून जो है वो जब लहू से पहले लाते हैं तो क्या होता है, मैंने बताया था तख्तीम महफू ताखीर युफीदुल हस्र, जिस चीज को बाद में लाना हो अगर उसको पहले लाया जाए तो उसके अंदर हस्र के माना पैदा हो जाते हैं तख्तीम में। तो लहू मुस्लिमून यानी हम सिर्फ अल्लाह की फरमाबरदारी करने वाले हैं, तुम ये चाहते हो कि हम तुम्हारी फरमाबरदारी करें और तुम्हारे रास्ते पर चलें तो हम हिदायत पर होंगे, हम इनकार करते हैं तुम्हारे रास्ते पर चलने पर। यानी मुसलमान को इसमें एक तरह से वो जो एक हमारे यहाँ तौहीद अदियान का एक तसव्वुर है ना कि सारे दीन तो एक ही दीन है, उसका इनकार है कि जब तुमको शिर्क की तरफ, बातिल की तरफ बुलाया जाए तो तुम साफ साफ कह दो हम तुम्हारी इत्तेबा नहीं करने वाले, हम तुम्हारे रास्ते भी नहीं चलने वाले। जब बातिल जो है वो तुमसे नरमी दिखाने का मुतालबा करे दीन के मामले में, वद्दुलो फयुदीनून, बातिल तो ये चाहता है कि थोड़ा सा वो नरम पड़ जाए, थोड़े तुम नरम पड़ जाओ। बातिल को नरम पड़ने में कोई मसला नहीं, वो आपकी मस्जिद में आकर के नमाज भी पढ़ लेगा, वो मंदिर में जाकर घंटी भी बजाएगा, वो
कहीं पर जो है वो किसी प्रोग्राम में जाकर के लहसुन भी जो है वो क्या कहते हैं नारियल भी फोड़ेगा, वो किसी चर्च में जाकर के मोमबत्ती भी जलाएगा, बातिल को कोई मसला नहीं है, हक के साथ मसला है। हक जो है वो अपनी शक्ल नहीं बदलता, बातिल की शक्लें बेशुमार हैं, बातिल की सूरतें बेशुमार हैं, वो कोई भी रंग इख्तियार कर सकता है, उसको क्या प्रॉब्लम है। बातिल तो बहुत सारा हो सकता है, किसी भी रास्ते पे जा सकता है, हक वाला आदमी हर रास्ते पे नहीं जा सकता। तो जब बातिल तुमको अपनी इताअत की तरफ बुलाए तो ये नहीं कि तुम उसके साथ नरमी दिखाओ, उसके लिए अपने आप को नरम कर दो, हाँ अपने मजहब के साथ और अपने दीन और अपने अकीदे के साथ समझौता करना शुरू कर दो, नहीं। जब बातिल अपनी इताअत की तरफ दावत दे तो तुम्हारा क्या होना चाहिए, नहनु लहू मुस्लिमून, हम सिर्फ अल्लाह के फरमाबरदार हैं, दीन के मामले में हम तुम्हारे रास्ते पे नहीं चल सकते, तुम्हारे दीन के थोड़ा सा भी तुम्हारे दीन पे नहीं चल सकते हैं। लकुम दीनुकुम वली दीन, इसलिए कुरान मजीद में देखिए ना ये जो ताबीर है क्या, कुल या अय्युहल काफिरून, ऐसी ताबीर कम जगहों पर इस्तेमाल हुई। यानी बातिल जब आपसे समझौते की बात करने लगे ना तो उससे कहो अय्युहल काफिरून, ऐ काफिरून, ला अबुदु मा ताबुदून, तुम जिसकी इबादत करते हो मैं कतन उसकी इबादत नहीं कर सकता, वला अंतुम आबिदुना मा अबुद, और तुम हमें जिसकी इबादत करता हूँ उसकी इबादत तुम नहीं कर सकते। तो दो दो मरतबा दोहरा के अल्लाह ने फरमाया कुल या अल काफिरून ला अबुदु मा ताबुदून वल तुम आबुदु मा अबुद वला अना आबिदु मा अबुदतुम वला अंतुम आबिदुना मा अबुद लकुम दीनुकुम वली दीन, डबल मरतबा दोहरा करके यानी क्लियर कर दिया गया कि दीन के मामले में कोई समझौता नहीं हो सकता। दीन के मामले में हमारी तरफ से, दुनिया के मामले में तो उसने सुलूक जितना हमसे हो सकता है, उसने अखलाक जितना हमसे हो सकते हैं हम काफिर के साथ करेंगे, लेकिन जब वो अपनी दीन की दावत देगा तो हमारे स्टैंड बहुत क्लियर होना चाहिए कि नहीं दीन के मामले में हम तुम्हारे रास्ते पर नहीं आ सकते, दीन के मामले में हम तुम्हारी बात नहीं मान सकते, क्योंकि दीन के मामले में हम अल्लाह की बात मानने वाले हैं, वरना हम लहू मुस्लिमून, हम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन ही की इताअत और फरमाबरदारी करने वाले हैं। فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدوا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, اللہ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا, پھر اگر یہ ایمان لے آئیں, یعنی یہود اور نصارہ جو اپنے دین کی طرف تم کو بلا رہے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ان کا دین ہدایت والا دین ہے, ان سے کہو اگر تم ویسا ایمان لاؤ یا اور اس چیز پر ایمان لاؤ جس پر یہ امن تم لوگ مطلب کون, اے نبی کے ساتھیوں, اے نبی کے صحابہ, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایمان لانے والے کون لوگ تھے, نبی کے صحابہ ہی تھے. آمنتم کا صیغہ جمع کا صیغہ, اس کا مطلب جو اس زمانے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے لوگ ہیں وہ مخاطب ہیں, اور ان سے یہ کہا جا رہا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا, کہ اگر یہ ایمان لائیں, ایک تو بمثل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جیسا تم ایمان لے کر کے آئے ہو ویسا ایمان لے کر کے آئے, اور ایک مطلب ہوتا ہے جن جن چیزوں پر تم ایمان لائے ہو ان چیزوں پر یہ بھی ایمان لے آئے, فقد اهتدوا, تو یہ ہدایت پر ہے. باطل کا دعویٰ ہے کہ ہدایت کا راستہ اس کا راستہ ہے, اللہ انکار کر رہا ہے ہدایت کا راستہ تمہارا راستہ نہیں ہے, بلکہ ہدایت کا معیار صحابہ کرام کو بنایا گیا ہے. یہ آیت صحابہ کی عظمت پر دلالت کرنے والی بہت بڑی آیت ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہدایت کا معیار صحابہ کو بنایا. ایک آئیڈیل امتی کیسا ہونا چاہیے, آئیڈیل مومن کیسا ہونا چاہیے, صحابہ کرام کو قرآن مجید میں ایک آئیڈیل مومن کی حیثیت سے ریپرزینٹ کیا گیا ہے کہ ایک آئیڈیل امتی ویسا ہونا چاہیے جیسے صحابہ کرام, ویسا ایمان لائے اگر یہ یہود و نصارہ, جیسا اے میرے نبی کے صحابہ تم ایمان لے کر کیا ہو تب یہ ہدایت پر ہیں, فقد اهتدوا, تو یہ ہدایت پر ہیں. یہ کہتے ہیں کہ یہ ہدایت پر ہیں, ان کی دعوت قبول کرنے کے بجائے ان کو دعوت دو, ہے نا. باطل جب اپنے دین کی دعوت دے تو مقابلے میں اس کو اپنے دین کی دعوت دو, ان سے بتاؤ کہ ہدایت کا راستہ تمہارا راستہ نہیں, ہدایت کا راستہ وہ ہے جس پر صحابہ ہیں, جو اس چیز پر ایمان لاؤ جس پر صحابہ ایمان لائے, ویسا ایمان لاؤ جیسا صحابہ ایمان لے کر ہیں. دونوں چیزیں بمثلی ما آمنتم بھی میں دونوں احتمال موجود ہیں, ما آمنتم بھی یعنی جن چیزوں پر صحابہ ایمان لائے ان پر بھی تم ایمان لاؤ, یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر, محمد رسول اللہ اور ان پر نازل ہونے والی کتاب پر بھی ایمان لے کر کے آؤ, اور کیسا ایمان لاؤ جیسا یہ صحابہ ایمان دے کر کے ہیں. تو صحابہ کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت کا معیار بنایا. صحابہ محض کوئی ایک نسل نہیں ہے کہ جو آئی اور چلی گئی, چند لوگ تھے بس اتفاق سے ایسا ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ یہ پیدا ہو گئے اور اتفاق سے ایمان لے آئے, اور اتفاق سے جو ہے وہ ان کو دین پر ہدایت کا جو ہے راستہ مل گیا اور صحابی بن گئے. صحابہ محض مسلمانوں کی ایک نسل نہیں ہے, صحابہ ہدایت کا معیار ہے. نہ صرف قرآن میں بلکہ حدیث میں بھی اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو ہدایت کا معیار قرار دیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا امت 73 فرقوں میں تقسیم ہو جائے گی, تو جب پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ایک فرقہ جنت میں جائے گا وہ کون سا ہوگا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, ما انا علیہ و اصحابی, جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں.
हदीस में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हिदायत का मियार करार दिया है और कयामत तक के लिए सहाबा को हिदायत का मियार करार दिया गया है। इसलिए किसी आदमी को अगर देना हो कि देखना हो कि उसका जो ईमान है उसकी जो उसका जो रविश है उसका जो तरीका है वो दुरुस्त तरीका है कि नहीं तरीका है, तो कंपेयर कर ले अपने तरीके को सहाबा के तरीके से, अपने दीन को सहाबा के दीन से, अपने मनहज को सहाबा के मनहज से, कि क्या उसका दीन उसका मनहज उसका तरीका उसका ईमान सहाबा के ईमान से मेल खा रहा है कि नहीं खा रहा है। अगर उसका ईमान सहाबा के ईमान की तरह है, अगर उसका दीन सहाबा के दीन की तरह है, अगर वो उन चीजों पर ईमान रखता है जिन पर सहाबा ईमान रखते थे, फकद इहतदौ, तो ये हिदायत पर है। तो सहाबा की अजमत पर दलालत करने वाली जो कुरान की बहुत अहम अहम आयत है उनमें से एक आयत ये भी है, पर इन आमनों की यहूदो नसारा अगर ईमान ले आए जैसा तुम ईमान लेकर के आए हो और जिन चीजों पे तुम ईमान लेकर के आए हो, फकद इहतदौ, तो ये हिदायत पर है। इनको लगता है कि अपना इनका दीन हिदायत पर, ये हिदायत पर नहीं है। वह इन तवल्लौ, और अगर ये मुंह फेर लें, फइन्नमा हुम फी शिकाक, तो फिर ये सरी इख्तलाफ में पड़े हुए, इनका अल्लाह उसके रसूल से इख्तलाफ है, इनका मुसलमानों से इख्तलाफ है। अगर ये चेहरा फेर लें फिर इसका मतलब अब इनका मुसलमानों से अल्लाह उसके रसूल से इख्तलाफ पे चले गए। हिदायत के मुकाबले में शिकाक का इस्तेमाल किया गया, हिदायत यानी अल्लाह के रास्ते पर, शिकाक यानी इनका रास्ता अल्लाह के रास्ते से हट गया है, इन्होंने अल्लाह से मुंह मोड़ लिया है। फसयकफीकहुमुल्लाह, तो अनकरीब अल्लाह आपके लिए काफी हो जाएगा। वह वसमी उलालीम, और अल्लाह ताला सुनने वाला और जानने वाला है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया हिदायत पर आ जाएंगे, बहुत अच्छी बात है। अगर ये हिदायत पर नहीं आते तो ए अल्लाह के रसूल, यहाँ पे सैयद फी का कहा, जमा का सिर्फ इस्तेमाल नहीं किया, सिर्फ अल्लाह के रसूल से खिताब करते हुए कहा गया, हालांकि फ़ईन आमनो बिमिसलीम आमन तुम्हे जमा का सिर्फ इस्तेमाल किया गया। फसैयद फी का हुमुल्लाह, यानी अल्लाह के रसूल आपको डरने की जरूरत नहीं, अहले ईमान तो अपने ईमान का सबूत देंगे, अल्लाह ताला उनके लिए भी काफी हो जाएगा, पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अल्लाह ताला की तरफ से अल्लाह ने उनकी हिफाजत की जिम्मेदारी ले ली है। अब ये यहूद और नसारा ना सिर्फ कि इन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया, बल्कि इन्होंने क्या किया, ये मुसलसल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जक देने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान करने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान के दर पे रहे। यहूद खास तौर पे जो मदीना के थे यहूदी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जान से मारने की कोशिशें भी की, और ये बात सबको पता थी कि यहूद जो है वो साजिशें कर रहे हैं अल्लाह के रसूल के खिलाफ। तो अल्लाह ताला अपने नबी को तसल्ली दे रहा है कि अगर ये ईमान नहीं लाते, और हकीकत ये हुआ कि यहूदियों में से बहुत कम लोगों ने इस्लाम कबूल किया, बेशतर लोग जो है वो कुफ्र पर ही मरे, तो अल्लाह के रसूल को तसल्ली दी जा रही कि आप उनकी साजिशों से घबराएं नहीं, क्योंकि यहूद दुनिया की सबसे साजिशी कौम है ना। ये अपनी जिस्मानी ताकत से दूसरी कौमों को नुकसान उतना नहीं पहुंचा पाती, पर अपनी दिमागी साजिशों से, क्योंकि एक सदियों की साजिशों का तजर्बा है इनको, तो ये अपनी साजिशों से नुकसान पहुंचाने की कोशिश करती है। यानी आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ही देखें, दू बदू सामने आकर के कभी इन्होंने अल्लाह के रसूल के मुकाबले की इतनी कोशिश नहीं की, हमेशा क्या हुआ, धोखा देने, धोखा देकर के अल्लाह के रसूल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, बुला करके कोशिश की कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बड़ा सा पत्थर गिरा के अल्लाह के नबी को वफात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल कर दें। किसी यहूदी औरत ने खाने में जहर मिलाकर की कोशिश की कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कत्ल कर दें। बनू जो है बनू कुरैज़ा ने तो बाकायदा धोखा देकर के, जब गज़वे अहज़ाब जैसे नाजुक तरीन मरहले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, धोखा देकर की कोशिश की कि पीछे से अनजाने में मुसलमानों पर हमला कर दें। तो ये वो कौम नहीं है जो सामने आकर के आपको मुकाबला करेगी। आज के दौर में भी ये सामने आकर के मुकाबला करने की बहुत ताकत नहीं रखते, ये दू बदू आपसे जंग नहीं लड़ सकते, पर ये क्या करते हैं, ये साजिशें करते हैं, साजिशी जहन के मालिक हैं। अल्लाह के रसूल से कहा जा रहा है आपको इनकी साजिशों से घबराना नहीं है, फसयकफीकहुमुल्लाह, आपके लिए अल्लाह काफी है, ये कितनी भी साजिशें आपके खिलाफ करते रहे, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके लिए काफी है, अल्लाह इनकी साजिशों को नाकाम करेगा। और अल्लाह ताला ने नाकाम किया, यानी यहूदी अपने तौर पे सब सा, यानी मदीना के अंदर तीन बड़े कबाइल थे यहूदियों के, बनू कैनका, बनू नजीर और बनू कुरैज़ा, ये हर तरह की साजिशें करते रहे लेकिन अपनी साजिशों में कभी कामयाब नहीं रहे, अल्लाह ताला ने इनको कामयाब नहीं होने दिया। नबी सल्लम के खाने में जहर डाला, अल्लाह के नबी सल्लम को कत्ल करने के लिए बुलाया ताकि बड़ा पत्थर अल्लाह के नबी के सर पर गिरा करके अल्लाह के नबी सल्लम को कत्ल कर दे, अल्लाह ताला ने इनके उनकी साजिशों से कामयाब नहीं होने दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले तो इनके दो कबीलों को मदीना से बाहर निकाल दिया बदहदी की वजह से, बनू कुरैज़ा ने जब बदहदी की तो उनको कत्ल ही कर दिया गया, उनके जवानों को और उनके बड़ों को, उनके सिपाहियों को कत्ल कर दिया गया, उनके बच्चों और उनकी बीवियों को गुलाम बना लिया गया। और फिर जिन यहूदी कबाइल को निकाल दिया गया था और उन्होंने जाकर के खैबर में पना ली थी, और खैबर में जो दूसरे यहूदी थे तो उनको भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह हुदैबिया के बाद खैबर से भी बाहर कर दिया, और खैबर पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्जा कर लिया। तो ना सिर्फ ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया, अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह तुम्हारे लिए काफी हो जाएगा उनकी तरफ से, बल्कि अल्लाह ताला वाकईतन अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए काफी हो गया, यहाँ तक कि यहूदियों को पस्त और जलील कर दिया गया।
अरब के अंदर उनकी कोई ताकत कोई कुव्वत बाकी नहीं रही। फसा यकफी कहम अल्लाह, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने वादा किया था कि अल्लाह तुम्हारे लिए काफी हो जाएगा, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला काफी हो भी गया। और अल्लाह के रसूल इसमें हमको हमारे लिए भी नसीहत है कि अगर हम हिदायत के रास्ते पर रहेंगे, हम ईमान के रास्ते पर रहेंगे, तो अल्लाह ताला हमारे लिए काफी हो जाएगा। आज अगर हमारे दुश्मन हम पर गालिब हैं, उनकी कुव्वत और ताकत के सामने हम पस्त हो गए हैं, जलील हो गए, रुस्वा हो रहे हैं, तो इसका उसकी असल वजह क्या है कि ईमान की कमी। ईमान अगर होगा बंदे के पास तो ईमान और इस्तेकामत, इससे अल्लाह ताला की मदद आती है। जब बंदा ईमान के रास्ते पर इस्तेकामत इख्तियार करता है, अल्लाह ताला उसके दुश्मनों की दुश्मनों उसकी तरफ से उसके दुश्मनों के लिए काफी हो जाता है। तो इसमें ना सिर्फ ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक वादा है, बल्कि अहले ईमान के लिए भी एक वादा है। और कुरान मजीद में ये वादा सिर्फ यहाँ पर नहीं, मुख्तलिफ मकामात पर अल्लाह ताला ने दोहराया है। अल्लाह ताला ने फरमाया वा अंतुम लअलूना इन कुंतुम मुमिनीन, तुम ही सरबुलंद रहोगे अगर तुम ईमान वाले हो। तो ईमान को शर्त करार दे कि ईमान रहेगा तो कोई तुमको पस्त नहीं कर सकता, कोई तुमको जलील नहीं कर सकता, कोई तुमको मगलूब व महकूम नहीं कर सकता। तुम गालिब रहोगे, तुम सरबराह रहोगे, क़यादत तुम्हारे हाथ में रहेगी, दुनिया की हुक्मरानी तुम करोगे। कब? इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम ईमान वाले हो। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्तेकामत की वजह से अल्लाह ने वादा किया कि अल्लाह तुम्हारे लिए काफी हो जाएगा, हमसे भी अल्लाह का वादा है कि हम जब ईमान अल्लाह से किए गए अहद पर बाकी रहेंगे तो अल्लाह ताला भी हमारे दुश्मनों के लिए काफी, फिर दुश्मन की ताकत कुव्वत, उनकी उनका उनकी फौजी ताकत, उनकी मीडिया की ताकत, उनकी माली ताकत कितनी भी बड़ी, अल्लाह ताला से बड़ी किसी की ताकत नहीं है। अगर तुम ईमान के रास्ते पर रहोगे तो अल्लाह ताला वसाइल का मोहताज नहीं, अल्लाह ताला ये मदद देख करके मदद नहीं भेजता कि तुम्हारे पास वसाइल कम है या ज्यादा है, तुम्हारी तादाद कम है या ज्यादा है। अल्लाह ताला तुम्हारे ईमान को देख करके अपनी मदद भेजता है। अगर तुम्हारा ईमान कामिल है, तुम ईमान के रास्ते पर इस्तेकामत से डटे हुए हो, अपने अकीदे से समझौता नहीं करते, अपनी तौहीद से समझौता नहीं करते, अल्लाह की मदद आएगी। और जब अल्लाह की मदद आएगी तो दुश्मन की ताकत कुव्वत, उसकी फौज, उसका उसकी टेक्नोलॉजी, उसकी साइंस, उसका माल, उसकी मईशत, कोई उसको फायदा नहीं पहुंचा पाएगी। पर शर्त यह है कि तुम अपने ईमान का सबूत दो कि तुम हिदायत पर हो, तुम इस्तेकामत पर हो, तुम तौहीद के साथ समझौता नहीं करते। वह हुआ समीउल अलीम, और अल्लाह ताला सुनने वाला भी, अल्लाह ताला जानने वाला भी। अल्लाह सुन भी रहा है जो आपके सामने ये बोलते हैं आकर के यहूद, वो भी सुन रहा है, और आपके पीठ पीछे जाकर के जो ये बयान करते हैं अल्लाह ताला उसका भी इल्म रखता है ना। ये यानी जो कुरान मजीद में अल्लाह ताला की सिफात आते हैं, उन सिफात का एक तो उमूमी माना होता है कि अल्लाह का नाम असमी है, अलालीम है, और उन आयतों में जो वो बात कही जाती है उसको उन आयतों के पसमंजर में समझना चाहिए कि अल्लाह ताला ने खास ये सिफतें इस आयत के जिन में क्यों बयान की। वैसे तो अल्लाह समी हर चीज को सुनता है, अलीम हर चीज का इल्म रखने वाला है, लेकिन खास यहाँ यहूदियों की साजिशों की बात हो रही है और अहले ईमान की साबित कदमी की और लक्ष वसल्लम के लिए उनकी काफी जाने की बात हो रही। तो यहूदियों की गुफ्तगू के पस मंजर में अगर अल्लाह ताला ने ये दो बातें जिक्र की हैं, अल्लाह अपने दो नाम लेकर क्या है असमी और अलीम, तो एक खास बात ये होती है कि यहाँ पर ये नाम क्यों जिक्र किया। तो फरमाया असमी, अल्लाह समी है, यहूद तुम्हारे सामने आकर के जो बोलते हैं अल्लाह ताला उससे भी वाकिफ है कि तुम्हारे सामने के क्या बोलते हैं, अलीम है पीठ पीछे जाकर के जो आपके बारे में गुफ्तगू करते हैं, कह रहे ये तो वाकईतन सच्चा रसूल है, ये तो हमारी खबरें जानता है, ये तो हमारी किताबें जानता है, और मुख्तलिफ साजिशें आपके खिलाफ करते हैं। अल्लाह अलीम है, अल्लाह बाखबर है, अल्लाह ताला को इल्म है, अल्लाह ताला जानता है कि आपके बारे में क्या क्या गुफ्तगू कर रहे हैं। तो वह हुवा समीउल अलीम, अल्लाह ताला सुनने वाला और अल्लाह ताला जानने वाला है। सिबगतुल्लाह वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबगा वनहनु लहु आबिदून, अल्लाह ताला का रंग सिबगतुल्लाह। अब यहाँ पे भी वही बात है जो इससे पहले मिल्लत इब्राहिम में आई थी कि मिल्लत इब्राहिम में मिल्लत जो है वो मनसूख क्यों आया है, क्योंकि मनसूख करार देने के लिए कोई फेल होना चाहिए उससे पहले। इसी तरह सिबगतुल्लाह जो है वो मनसूब आया है, तो यहाँ पे कौन सा फेल, या जाहिर सी बात है कि यहाँ पे फेल हमको महजूब मानना पड़ेगा। तो अलजिमो सिबगतुल्लाह, अल्लाह ताला के रंग को इख्तियार कर लो, अल्लाह ताला का रंग लाजिम पकड़ो। अब सवाल ये पैदा होता है सिबगतुल्लाह से यहाँ पे क्या मुराद है, अल्लाह का रंग यहाँ पे क्या, नौज़बिल्लाह इसका ये मतलब नहीं कि अल्लाह ताला का कोई खास रंग है। यहाँ सिबगतुल्लाह का मतलब होता है अल्लाह ताला का दीन, तो सिबगतुल्लाह यानी अल्लाह ताला के दीन को इख्तियार कर लो। यहाँ पर दीन को जो है अल्लाह का रंग कहा गया, क्योंकि दीन क्या होता है, दीन कोई दिल के अंदर छुपी रहने वाली चीज नहीं है ना। दीन यानी असल तो दीन जो है उसकी शुरुआत दिल के अकीदे से होती है। दीन जो है वो असल में आदमी के दिल के अंदर होता है, उसका उसके अकीदे के अंदर होता है। तो असलन दीन जो है वो दिल के अंदर होता है, बिलीफ या जिसको हम कहते हैं ना, तो वो जो बिलीव होता है वो तो दिल के अंदर होता है। आदमी किसी चीज से दिल पे यकीन करता है, दीन असल में दिल के अंदर होता है, लेकिन उस अकीदे का रंग इंसान के किरदार पर जाहिर होता है। इंसान जिस भी अकीदे का हामिल होता है, अकीदा दिल के अंदर छुपे रहने वाली चीज नहीं है, उसका रंग इंसान के किरदार पर, उसके अखलाक पर, उसके रवैये पर जाहिर होता है, उसकी शख्सियत पर जाहिर होता है,
उसका लेन देन, उसकी गुफ्तगु, उसका उठना बैठना, उसकी सोच, उसकी चीजों को देखने का एक जो जाविया होता है उसमें दीन का रंग दिखाई देता है। इसलिए दीन को रंग कहा गया, क्योंकि रंग क्या होता है, रंग वो चीज जो जाहिर होती है ना, रंग छुपने वाली चीज नहीं होती, रंग जाहिर होने वाली चीज होती है। तो दीन भी जो है ना वो जाहिर होने वाली चीज है, वो इंसान के किरदार में जाहिर होता है, इंसान के अखलाक में जाहिर, गरचे असलन उसकी शुरुआत दिल से होती है, पर कोई आदमी अपने दीन को छुपा नहीं सकता। जो उसका अकीदा होगा उसके अखलाक में दिखाई देगा, उसके किरदार में दिखाई देगा, उसके रवैयों में दिखाई देगा, हर तरह का रवैया, अल्लाह के साथ उसके ताल्लुक में दिखाई देगा, बंदों के साथ उसके ताल्लुक में दिखाई देगा, हर जगह दीन दिखाई देता है, अल्लाह से ताल्लुक है वो दिखाई देगा, दिल के अंदर नहीं। मैं बाजू बोलते हैं ना, दिल में मेरे अल्लाह ताला की बड़ी मोहब्बत है, नमाज एक वक्त की नहीं पढ़े, रोजा एक वक्त का नहीं रखे, हज नहीं करना जाए, उमरा नहीं करने जाए, सदका तो खैरात नहीं करेंगे, बोलेंगे लेकिन मेरे दिल में दीन के लिए बहुत मोहब्बत है, मेरा दिल से मेरा अल्लाह ताला से ताल्लुक बहुत मजबूत है। तो दिल में अगर अल्लाह से ताल्लुक मजबूत है तो वो मजबूती अखलाक में, किरदार में, रवैयों में दिखाई देनी चाहिए। वो दिखाई दीन जो है ना, अल्लाह से ताल्लुक जो है वो दिखाई देता है, नमाज में दिखाई देता है, रोजे में दिखाई देता है, हत्ता कि जो हमारे मामलात होते हैं शोहर का अपनी बीवी के साथ जो सुलूक होता है उसमें भी उसका दीन दिखाई देता है कि वो कितना दीनदार है। जो दीनदार आदमी होगा उसका अपनी बीवी के साथ सुलूक, अपने बच्चों के साथ सुलूक खराब नहीं हो सकता। इसलिए अल्लाह रसूल ने क्या फरमाया, मन कान युमिनु बिल्लाहि वल, एक हदीस के अंदर फरमाया कि इन्ना किस किस तरह के अल्फाज हैं कि इन अकमलल मुमिनीना ईमानन अहसनहुम खुल्कन वल्तफहुम बिअहलिहिम, कि सबसे कामिल ईमान वाला मोमिन कौन होता है, सबसे कामिल ईमान वाला मोमिन जो अपने बच्चों के साथ, अपने घर वालों के साथ अच्छा हो, जिसके अखलाक अच्छे हो। ईमान अगर दिल के अंदर होगा तो वो छुपा नहीं रहेगा, वो अखलाक में, किरदार में दिखाई देगा। वो अल्लाह ने फरमाया जो अल्लाह और रसूल, अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है, अपने मेहमान की मेहमान मेजबानी करे, अपने पड़ोसी को ना सताए, और अपनी जबान से अच्छी बात कहे या खामोश रहे, बहुत सारी हदीसें इस तरह की आती है। तो दीन को रंग क्यों कहा गया, क्योंकि दीन इंसान के अखलाक और किरदार में दिखाई दे रहा है, जिस तरह रंग इंसान का दिखाई देता है। रंग ऐसी चीज नहीं होती जो छुप सके, वैसे दीन ऐसी चीज नहीं जो छुपेगी, दीन होगा तो वो दिखाई देगा। और दीन को रंग इसलिए भी कहा गया है क्योंकि जैसे रंग होता है ना किसी चीज पर लगा दिया जाए तो वो छूटता नहीं, अगर आपने कपड़े को रंग दिया तो फिर उसको उस रंग को छुड़ाया नहीं जा सकता। तो रंग जो है वो कपड़े से चिमट जाता है, ऐसे ही आदमी दीन से चिमट जाता है, और उससे तकाजा किया गया कि वो दीन से ऐसे ही चिमटा रहे। जैसे रंग आप किसी चीज का रंग देते हैं कपड़ा, एक जैसे कपड़ा जो चॉकलेटी कलर का रंग दिया गया, इस पर लाख आप कोशिश करें इसका जो चॉकलेटी रंग इससे छूटने वाला नहीं, ऐसे ही दीन जो है वो बिल्कुल चिमट जाना चाहिए इंसान के किरदार से, कि वो कहीं अपने दीन से जुदा ना हो सके। तो फरमाया सिबगतल्लाह, यानी अल्लाह के दीन को इख्तियार करो, अल्लाह के रंग में रंग जाओ। हाँ, तो अल्लाह का रंग नौजबिल्ला यहाँ वो मतलब नहीं कि अल्लाह ताला का कोई इस तरह का जिस्म है जिसका एक खास रंग होता है जैसे बंदों का रंग होता है। अल्लाह ताला इस बात से पाक है कि वो बंदों की मुशाबे हो। यहाँ पे सिफत अल्लाह से मुराद अल्लाह का दीन है, कि अल्लाह के रंग में रंग जाओ, यानी अल्लाह ताला के दीन में रंग जाओ तुम। और जब रंग से कोई रंगा हुआ होता है तो वो दिखाई देता है, तो अल्लाह ताला का दीन तुम्हारे अखलाक, किरदार, रवैये और तुम्हारी शख्सियत में दिखाई देना चाहिए। वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबगा, और अल्लाह के रंग से अच्छा रंग किसका हो सकता है। यानी हम कहते हैं ना, ये एक बंदा जब वो दीन पर अमल करता है तो वो ईमान का रंग उसको एक नूर बनकर के उसके किरदार में चमकता है। और जब एक ईमान का रंग एक बंदे के अंदर दिखाई देता है तो दुनियादार कितना भी अच्छा हो उससे अल्लाह के रंग से अच्छा कौन सा रंग है। अब कोई बंदा अल्लाह के दीन में रंगा हुआ, उसकी शुभ पोशाक में ईमान की खुशबू उसके किरदार से फूट रही हो, तो उससे अच्छा किरदार वाला आदमी और कौन हो सकता है। सिबगतल्लाह, अल्लाह का दीन इख्तियार करो, और अल्लाह के दीन से अच्छा दीन किसका होगा। अल्लाह के रंग में रंग जाओ, अल्लाह के रंग से अच्छा रंग किसका होगा। वनहनु लहू आबिदून, यहाँ पे भी वही बात आई कि असल तो तरतीब ये होनी चाहिए थी कि नहनु आबिदून लहू, लेकिन लहू को आबिदून से पहले ले आया गया। मकसद क्या है, हसर करना कि नहनु लहू आबिदून, हम सिर्फ और सिर्फ उसकी इबादत करने वाले, हम अल्लाह की इबादत करने वाले। कोई बहुत बड़ी बात नहीं, कुछ यकीन बिल्लाह की इबादत करते थे, वो भी तवाफ करते थे, वो भी हज करते थे, उनका भी कोई नमाज का और इबादत का खुसूसी तरीका था। अल्लाह की इबादत करना बड़ी बात नहीं है, सिर्फ अल्लाह की इबादत करना बड़ी बात। तो नहनु लहू आबिदून, हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करने वाले हैं, हमारी इबादतें अल्लाह ताला के साथ खास हैं। व नहनु लहू आबिदून, قل اتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا اعمالنا ولكم اعمالكم ونحن له مخلصون। اے اللہ کے نبی ان سے کہہ دیجئے اتحاجوننا في الله, کیا تم ہم سے اللہ کے بارے میں جھگڑا کر رہے ہو, یعنی ہمارا تمہارا اختلاف کس بات پر ہے, ہماری تم اللہ کو مانتے ہو, ہم بھی اللہ کو مانتے ہیں, ہماری دعوت تو صرف اتنی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کو اپنا اکیلا معبود مان لو, اس کے علاوہ کسی کی عبادت مت کرو, اللہ کے نبیوں کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا مت بناؤ, اللہ تعالیٰ کے نبیوں کو اللہ تعالیٰ کا بندہ مان لو, یہی تو ہماری دعوت کا قول خلاصہ ہے, اس پہ تم کو جھگڑا ہے, इस पे हमसे लड़ाई कर रहे हो, इस पे हमसे इख्तिलाफ कर रहे हो। यानी वह रब गुना वरब हुक्म, ये तो तुम भी मानते हो कि अल्लाह तुम्हारा रब है, और ये भी मानते हो कि अल्लाह हमारा रब है,
तो अपने रब, हम तो रब की इबादत की तरफ तुमको बुला रहे हैं, तो इससे तुमको इख्तिलाफ है, ये तुम्हारे लिए परेशानी का बाइस बन गया है। अल्लाह के बारे में हमसे झगड़ा कर रहे हो, तुमको इस पर तकलीफ हो रही है कि हम अल्लाह ताला की इबादत की तरफ ही लोगों को बुला रहे हैं। हम तो ये कह रहे हैं ना, बंदों की इबादत छोड़ के अल्लाह की इबादत की तरफ आ जाओ, अल्लाह की कोई औलाद नहीं है, हमारी सारी दावत का खुलासा तो यही है। इससे तुमको परेशानी क्यों है, इससे तुमको इख्तिलाफ क्यों है, अल्लाह के मामले में हमसे क्यों झगड़ रहे हो? हम तो अल्लाह के नुमाइंदे बनकर के अल्लाह की तरफ बुलाने वाले हैं, तुम भी कहते हो कि अल्लाह रब है, तुम भी अल्लाह ताला को रब मानते हो, तो फिर हमसे तुमको प्रॉब्लम क्यों है, अल्लाह के बारे में क्यों झगड़ा कर, है ना? ये बात वैसे तो कही गई थी मुशरिकीन यहूद और मुशरिकीन नसारा के बारे में, लेकिन आप हमारी दुनिया में भी देखें ना, एक तबका कब्र परस्ती करने वाला, वली परस्ती करने वाला, पीर परस्ती करने वाला, उनको हमसे क्या प्रॉब्लम है, सिवाय इसके कि हम तौहीद की बात करते हैं और उनको तौहीद से तकलीफ है। तो हम उनसे भी ये कहते हैं ना, तुहाद जो ना फिल्ला, तुमको ये प्रॉब्लम है कि हम अल्लाह ताला की इबादत की तरफ क्यों बुला रहे हैं, तुमको हमसे ये शिकायत है कि हम सिर्फ अल्लाह की इबादत क्यों करते हैं, नहनु लहू आबिदून, हमने तो बस इतना कहा है कि अल्लाह ही की इबादत करनी है, इससे तुमको क्यों प्रॉब्लम है? जबान से तो तुम भी ला इलाहा इल्लल्लाह बोलते हो ना, कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, फिर जो वही बात अमल में हम करके दिखाते हैं और उसी चीज की हम दावत दे रहे हैं, तुमको तकलीफ हो जा रही है। हम सिर्फ अल्लाह की बात करते हैं तो तुम कहते हैं ये तो हमारे पीरों का जिक्र नहीं करते, ये तो हमारे वलियों का जिक्र ही नहीं कर रहे हैं, ये तो अल्लाह को छोड़ करके किसी के सामने सर नहीं झुका रहे, ये तो मजारों में जाकर के फरियादें नहीं कर रहे, ये तो बुजुर्गों के सामने हाथ नहीं फैला रहे, ये तो मुश्किलों में अब्दुल कादिर जिलानी और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को पुकारते नहीं, उनसे दुआ नहीं करते, तो तुमको इससे प्रॉब्लम है कि हम अल्लाह ताला की तरफ क्यों बुला रहे हैं, हम अल्लाह की इबादत क्यों करने वाले? क्या तुम हमसे अल्लाह के बारे में झगड़ा कर रहे हो? तुमको ये शिकायत है हमसे कि हम अल्लाह की इबादत करना छोड़ दें, अल्लाह की तरफ ना बुलाएं लोगों को? वह हुआ रब्बुना व रब्बुकुम। अच्छा, एक तो इसमें एक रब्बुना व रब्बुकुम का तो हाथ जुनना फिल्ला से ताल्लुक तो ये है कि तुम भी मानते हो कि रब अल्लाह है, हम भी मानते हैं कि रब अल्लाह है, फिर तुम अल्लाह ताला की तरफ जब हम बुलाते तो हम झगड़ा क्यों करते? एक यहाँ पे वह हुआ रब्बुना व रब्बुकुम कहने से एक इस चीज की तरफ भी इशारा किया जा रहा है ना, कि तुमको डर नहीं लगता कि अल्लाह तुम्हारा भी रब है, अल्लाह हमारा भी रब है, अल्लाह से झगड़ा, अल्लाह के बारे में झगड़ा कर रहे हो? अल्लाह का इख्तियार, रब मतलब क्या होता है, जो खालिक हो, मालिक हो, जिसके हाथ में तसर्रुफ का इख्तियार हो, तो तुमको डर नहीं लगता? अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत की तरफ बुलाया जा रहा है और तुम उसकी मुखालफत कर रहे हो, वो तुम्हारा रब है, तुम्हारे ऊपर इख्तियार रखता है, अपना अजाब तुम पर भेज दे, तुम तौहीद की बात करते हैं तो तुम झगड़ा करते हो हमसे, कहीं डर नहीं लगता तुमको कि अल्लाह तुम्हारा रब है, तुमको जमीन के अंदर धंसा दे, आसमान से तुम पर पत्थरों की बारिश कर दे? अल्लाह ने फरमाया ना सूरह मुल्क के अंदर, अमिन तुम फिस समाई अन यखसिफ बिकुम अल फइजा हिया तमूर, अमिन तुम फिस समाई अन युरसिला अलैकुम हासिबन फसतअलमून कैफ नज़ीर। क्या तुम मामून समझते हो अपने आप को, शिर्क कर रहे हो, डर नहीं लगता? अल्लाह ताला तुमको जमीन के अंदर धंसा सकता है, आसमान से तुम पर पत्थरों की बारिश कर सकता है। तो रब्बुना, इस एक तो पस मंजर ये है कि तुम अल्लाह से, अल्लाह के बारे में हमसे लड़ रहे हो, हालांकि तुम भी मानते हो कि हमारा रब अल्लाह है, हम भी मानते हैं कि हमारा रब अल्लाह है, तो जिस चीज पर हम मुत्तफिक हैं, अगर उस अल्लाह की इबादत की तरफ हम बुला रहे हैं, तो तुमको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, तुमको शिकायत नहीं करना चाहिए। और एक ये है कि तुम अल्लाह के बारे में झगड़ा कर रहे हो और डर नहीं रहे हो कि वो तुम्हारा भी रब है, हमारा भी रब है, वो कादिर है, वो लम्हे भर में हमको तबाह और बर्बाद करने के लिए काफी है, वो एक लम्हे में हमको अपना अजाब भेज करके नीस्त तो नाबूद कर सकता है। अल्लाह के बारे में बोलते हुए तुम डरते क्यों नहीं हो? अल्लाह के बारे में झूठ बोलते हुए तुम डरते क्यों नहीं हो? लना आमालुना वलकुम आमालुकुम, हमारा रब अल्लाह है, तुम्हारा रब अल्लाह है, तुम अल्लाह की इबादत नहीं करते, तुमको अल्लाह की इबादत शिकायत है, हम अल्लाह की इबादत करने वाले, हमारा अमल हमारे लिए, तुम्हारा अमल तुम्हारे लिए, तुम हमारी बात नहीं मानते, हम भी तुम्हारी बात नहीं मानेंगे, कयामत की अल्लाह फैसला करेगा, नहनु लहु मुखलिसून, हम तो अल्लाह ही के लिए मुखलिस हैं, हम अपनी इबादतें अल्लाह ही के लिए खास रखेंगे, हम तुम्हारे रास्ते पे नहीं चलेंगे, तुम अपना अमल देखो, हम अपना अमल देखेंगे, ये बरात है। अच्छा देखिए, ये दावत का बड़ा खूबसूरत अंदाज है, जो मुमासिलतें हैं वो भी जिक्र कर दी जाए, जो मुखालफतें हैं वो भी जिक्र की जाए। एक मामले में तुम और हम दोनों मुत्तफिक हैं कि तुम भी कहते हो हमारा रब अल्लाह है, हम भी कहते हैं हमारा रब अल्लाह है, जिस पे मुत्तफिक है पहले वो जिक्र कर दें। दावत में तरीका क्या है, जिस बात पर हम पहले मुत्तफिक है पहले उस पर मुत्तहिद हो जाए कि हाँ ये बात तुम भी मानते हो, ये बात हम भी मानते हैं, इस पर मुत्तफिक है, और यहाँ आकर के हमारा तुम्हारा इख्तिलाफ हो जाता है कि हम मानते तो है कि हमारा रब अल्लाह है, तुम भी मानते हो हमारा रब अल्लाह है, लेकिन तुम इबादत किसी और की कर रहे हो, हम इबादत किसी और की कर रहे हैं, हम अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, तुम गैरुल्लाह की इबादत कर रहे हो, यहाँ से हमारे रास्ते अलग हो जाते हैं। तो दावत का एक तरीका ये होता है कि पहले जो कॉमन चीजें होती है वो पेश की जाए, जो मैं और आप दोनों मान रहे हैं, है ना, जैसे जो है वो हम कभी गाड़ी चलाते हैं ना, अगर किसी ऊंचाई पर गाड़ी चलानी हो तो पहले हम क्या करते हैं, जो फ्लैट जमीन होती है उस पर गाड़ी को एक रेस देते हैं, और जब एक गाड़ी फ्लैट जमीन पर थोड़ा सा स्पीड उसकी बढ़ जाती है तो फिर हम उसको ऊंचाई पर चढ़ाते हैं, तो ऊंचाई पर चढ़ाना
आसान हो जाता है। दावत में भी ये उसलूब होना चाहिए कि पहले जो कॉमन बातें हैं वो सामने रख दी जाएगी। देखो भाई, इस पर तुम भी मुत्तफिक हो, उस पर हम भी मुत्तफिक हैं। तुम भी कहते हो कायनात का खालिक है, हम भी कहते हैं कायनात का खालिक है, और तुम भी कहते हो कि उसके ये सिफात होना चाहिए, हम भी कहते हैं उसके ये सिफात होनी चाहिए। लेकिन अब देखो, तुम जिनको अपना माबूद मान रहे हो, जिनकी इबादत कर रहे हो, वो इन सिफात से आ रही है, और हम कहते हैं कि नहीं, जो इन सिफात से आ रही हो वो रब नहीं हो सकता। तो कॉमन चीजों से दावत शुरू करनी चाहिए, फिर इख्तिलाफ शुरू करना चाहिए। डायरेक्ट इख्तिलाफ से दावत नहीं शुरू करनी चाहिए, अलबत्ता इख्तिलाफ करना जरूरी है ना, कॉमन चीज पे रुक नहीं जाना है। लना आमालुना वलकुम आमालुकुम, हमारा अमल हमारे लिए, तुम्हारा अमल तुम्हारे लिए। बराअत, काफिरों के अमल से बराअत, कि हम तुम्हारे अमल से बरी हैं, तुम्हारे अमल को कबूल नहीं करते, तुम्हारे अमल को दीन नहीं समझते, तुम्हारे आमाल के बारे में हमारी अकीदा है कि जहन्नम में ले जाने वाले हमारे। बराअत बहुत जरूरी। हमारे एक तबका ना, जो लिबरल और सेकुलर मुस्लिमों का तबका है, वो कुरान की कायत है ना, जो अल्लाह ने फरमाया कुल कोई कैसे वो कुल तआलु इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम अल्ला नअबुद इल्लल्लाह, आइए उस कलमे की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान कॉमन है। वो कलिमा कौन सा है? अल्लाह नअबुद इल्लल्लाह, कि हम अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करेंगे। कॉमन चीज की तरफ दावत देना। अब एक तबका क्या है ना, वो अल्लाह नअबुद इल्लल्लाह को छोड़ देता है, सिर्फ इतना बोलता है कि आओ जो चीजें कॉमन है उसको मान लेते हैं, और असल चीज कौन सी चीज है कॉमन, जिसको कुरान मजीद कॉमन कराए, यानी आधी आयत पेश करके फिर उसको जो ह्यूमनिज्म और जो ऐसी चीजें जिनमें कोई इख्तिलाफ नहीं, यानी जो सेकुलर तबका मुसलमानों का है, लिबरल टाइप का, जिसको तौहीद वगैरह की दावत से बहुत एलर्जी है ना, एक तबका आप देखेंगे कि वो भी सिर्फ कॉमन ही बातें करना चाहता है। ऐसी बात मत करो जिसमें इख्तिलाफ हो भाई, वो जो कॉमन बात कही गई उसी में तो आगे कह दिया गया अल्लाह नअबुद इल्लल्लाह, कि हमारे और तुम्हारे दरमियान कॉमन ये कि हम अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करेंगे। अल्लाह नअबुद इल्लल्लाह को छोड़ देते हैं, बस यहीं पे आके रुक जाते हैं कि हमारे तुम्हारे दरमियान जो भी कॉमन है, फिर वो कॉमन अपनी तरफ से तय करना शुरू कर देते हैं कि हमारे तुम्हारे दरमियान ये कॉमन है। भाई अल्लाह ने बताया हमारे तुम्हारे दरमियान क्या कॉमन है, अल्लाह नअबुद इल्लल्लाह, कि हम अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करेंगे। तो एक कुरान मजीद का एक उसलूब है ना, कि जो चीजें कॉमन थी मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान में, या मुसलमानों और नसारा के दरमियान में, या मुसलमान और मुशरिकीन के दरमियान में, उसको बतौर दलील कुरान मजीद बार बार पेश करता है। जैसे मुशरिकीन से भी बार बार कहा जाता है, मुशरिकीन मक्का जो थे उनसे भी बार बार कुरान मजीद में कहा जाता है कि भाई तुम भी तो रब मानते हो, तुम भी तो कहते हो अल्लाह के अलावा कोई खालिक नहीं, तुम भी कहते हो अल्लाह के अलावा कोई मालिक नहीं, तुम भी कहते हो अल्लाह तआला के अलावा जिंदगी और मौत कोई नहीं दे सकता, समय और बसर का मालिक वो है। कॉमन चीजों को पेश करके पहले एक उनको करीब करना, फिर उनको बताना कि तुमसे गलती कहाँ पर सरजद हो रही है। ये इबादत, ये जो है वो दावत का एक तरीका है। हम तकुलून इन इब्राहिम व इस्माइल व इसहाक व याकूब व अलअस्बाद कान हूदन व नसारा कुल अअंतुम अअलमु अम अल्लाह व मन अज़लमु मिम्मन कतम शहादतन इंदहु मिन अल्लाह व मल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून। या फिर ये कि तुम ऐसा कहते हो, यहाँ पर या का मतलब ये है कि एक और बात जो तुम गलत कहते हो, एक बात तो तुम ये गलत कहते हो कि अल्लाह के अलावा दूसरों की इबादत करते हो, और एक बात और क्या गलत तुम कहते हो, इन इब्राहिम व इस्माइल व इसहाक व याकूब व अलअस्बाद कान हूदन व नसारा, कि इब्राहिम इस्माइल इसहाक याकूब और जो उनकी औलाद थे, कानू हूदन और नसारा, वो यहूदी थे या नसरानी थे। कुल अंतुम आलमु अम अल्लाह, इनसे कहिए कि तुम ज्यादा जानते हो या अल्लाह ज्यादा जानता है। यानी तुम ये कहते हो इब्राहिम इस्माइल इसहाक याकूब और ये सारे अंबिया यहूदी और नसरानी थे, ये बात तुम कह रहे हो, अल्लाह तो नहीं कह रहा, तुम कैसे कह सकते हो। यानी देखिए, जो मसलन खास क्रिश्चियंस ही का मामला ले लें, जो क्रिश्चियन थियोलॉजी है उनका बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये है कि तुम कहते हो इब्राहिम इस्माइल इसहाक याकूब ये सब के सब नसरानी थे। नसारा का सबसे बुनियादी मौकिफ क्या है कि हजरत ईसा नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह ताला के बेटे थे, अल्लाह ताला ने उनको जमीन पे भेजा और उसके बाद उनको मौत दी, और उनकी मौत जो है वो कफारा है सारे इंसानों का। जब तक कि कोई आदमी ये तस्लीम ना कर ले हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा, और ये ना मान ले कि उनकी मौत जो है वो सारी इंसानियत की कफारा थी, तब तक कि वो ईसाई नहीं हो सकता। सवाल ये पैदा होता है, ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तो बाद में आए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इस्माइल, ईसा, याकूब, अस्बात, इनका जिक्र तो खुद तुम्हारी किताबों में मौजूद है ना, तो क्या कभी इब्राहिम ने कहा कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, या हजरत इस्माइल ने कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, उज़ुबिल्लाह, या हजरत इसहाक ने, हजरत याकूब ने कभी ये कहा कि वो जो है हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम दुनिया में इंसानियत का कफारा करने के लिए दुनिया में भेजे गए और उनकी मौत हो गई? कैसे साबित करोगे तुम, यानी खुद तुम अपनी किताबों से कैसे साबित करोगे कि इब्राहिम जो है वो नसरानी थे, इस्माइल जो है वो नसरानी थे, इसहाक नसरानी थे, हजरत याकूब ईसाई थे? कैसे साबित करोगे ये सब? तो क्योंकि कुरान मजीद में इसलिए ये इसका जिक्र बार बार आता है ना, माकान इब्राहिम यहूदियों वाला नसरानी, या इब्राहिम ने यहूदी थे ना नसरानी थे। यहूदियत और नसरानियत जिस चीज का नाम है, ये तो खुद हजरत मूसा हजरत ईसा के जमाने में कोई एग्जिस्ट नहीं करती थी। यहूदियत जिसको कहा जाता है, हजरत मूसा अलैहि सलाम ये यहूदियत वाला दीन नहीं लेकर के आए थे, ये तो यहूदियों ने बाद में बहुत सारी चीजें ईजाद कर ली। जिस शक्ल में आज यहूदियत है, हजरत मूसा अलैहि सलाम के जमाने में ये यहूदियत नहीं पाई जाती थी। उनके जाने के, उनकी वफात के कई सौ सालों बाद ये जो मौजूदा यहूदियत है वो कई सालों बाद ईजाद की गई। जिस चीज को नसरानियत कहा गया, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को तो इसका कोई पता ही नहीं था। हजरत ईसा ने तो हमेशा कहा कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ, और मैंने कभी नहीं कहा कि मैं अल्लाह का बेटा हूँ।
और ईसाइयत में जो सारी खुराफात हैं वो तो सेंट पॉल ने बाद में आकर के, और उनके बाद दूसरी जो ईसाई जो है ईसाई मुब्तदीन थे उन्होंने आकर के ईजाद किया। जो रुहबानियत है वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में नहीं थी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम रुहबानी और सन्यासी और जोगी नहीं थे। ये रुहबानियत अल्लाह ने खुद फरमाया कि ये रुहबानियत इब्तदाउहा, इसको नसारा ने बाद में ईजाद कर लिया। तो हजरत इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक, याकूब तो ये बहुत पहले के थे। हजरत मूसा खुद भी यहूदी नहीं थे, हजरत ईसा खुद नसरानी नहीं थे। ये तो बिदई मजाहिब हैं, ये बिदअती मजाहिब है, ये बाद में उनके जाने के बाद ही मजाहिब गढ़ लिए गए। तो तुम कैसे प्रूफ करोगे कि इब्राहिम यहूदी है? यहूदियत तो बाद में, हजरत मूसा बाद में आए, यहूदियत का तो ईजाद बहुत बाद में हुआ, नसरानी तो बहुत बाद में आए। बल्कि ईसाइयों से एक बहुत बड़ा सवाल यही हो सकता है ना कि तुम्हारे हिसाब से सबसे बड़ा अकीदा तो ये कि हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा मानना है। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह का बेटा हजरत इब्राहिम ने तो नहीं माना था, वो तो बाद में आए। हजरत इब्राहिम के बहुत सालों बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कैसे प्रूफ? और फिर ये जो किताबें हैं तौरात, ओल्ड टेस्टमेंट, उसमें तो हजरत इब्राहिम का भी जिक्र है, इस्माइल का जिक्र है, इसहाक का जिक्र है, याकूब का जिक्र है, उसमें तो कहीं इन लोगों के बारे में ये अकीदा नहीं आता कि वो जो है वो हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा मानते थे। जैसे हम शियों पर जब रद्द करते हैं तो हम कहते हैं ना कि हजरत अली की शान में तुम इतना गुलू करते हो, पर पूरे कुरान मजीद में कहीं पर वो गुलू तो मौजूद ही नहीं है। कुरान जो अल्लाह की हिदायत की किताब है, तुम्हारे हिसाब से यानी तुम्हारी हर मजलिस वो हजरत अली अलैहिस्सलाम, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के ही की जो है अजमतों पर और उनकी ही उलूहियत और उनके ही जो है उनको रब तक करा देने से खाली नहीं रहती है। पर कुरान मजीद में हजरत अली का ऐसा जिक्र तो नहीं मौजूद है। तो क्या हजरत, तो ये कोई अगर ये यानी कोई हजरत इब्राहिम, हजरत इस्माइल, हजरत इसहाक, हजरत याकूब को यहूदी या नसरानी का कहना ऐसा ही है जैसे इनको दावजी कहना, शिया कहना कि भाई हजरत अली तो बहुत बाद में है। अल्लाह के रसूल कोई शिया नहीं थे, अल्लाह के रसूल हनफी, शाफी, मालिकी, हंबली नहीं थे, ये सब बात में मजाहिब है। अल्लाह के रसूल तो अल्लाह तआला की तरफ मुखलिस होने वाले। तो कहने का ये मतलब है कि ये कुरान मजीद जो है ना वो यहूद नसारा को खास तौर पे कह रहा है, तुम आलम व मिल्ला, तुम ज्यादा जानते हो, अल्लाह ज्यादा जानता है। तुम्हारा दावा ये है कि ये यहूदी नसरानी थे, पर पूरे कुरान मजीद में और कुरान मजीद से पहले खुद तुम्हारी किताबों में इनको कहीं पर यहूदी और नसरानी नहीं करार दिया गया। वमन अज़लमु मिम्मन कतमा शहादतन इंदहु मिनल्लाह, और उस शख्स से बड़ा जालिम कौन होगा जो अपनी गवाही छुपा ले अल्लाह ताला के, यानी अल्लाह ताला ने जिस गवाही के साथ तुमको भेजा था और तुमको हुक्म दिया था कि तुम गवाही देते, यानी तुम गवाही देते अल्लाह ताला के अकेले माबूद होने की, तुम गवाही देते मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने की, क्योंकि तुम्हारी किताबों में ये गवाहियां मौजूद हैं। तुम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानते हो जैसे अपने बच्चों को पहचानते हो, वैसा पहचानते हो। तुमसे वादा लिया गया था, तुमसे पहले आने वाले अंबिया से वादा लिया गया था कि तुम जब आखिरी रसूल आएगा तो तुम उसकी मदद करोगे। तो होना तो ये चाहिए था कि जब आखिरी रसूल आया और तुमने उसको पहचान लिया तो तुम उसकी रिसालत की गवाही देते, पर तुमने क्या किया, उस गवाही को छुपा लिया। अब उस शख्स से बड़ा जालिम कौन होगा जो अल्लाह ताला की तरफ से जिस गवाही को देने का उसको पाबंद बनाया गया था उसने उसको छुपा लिया, अल्लाह की दी हुई इल्म को छुपा लिया। ये बहुत बड़ा जुल्म है, यानी अल्लाह ताला की दी गई इल्म को छुपा लेना ये बहुत बड़ा जुल्म है। जैसे यहूद और नसारा को गवाही देने पर मामूर किया गया, हमको भी गवाही देने पर मामूर किया गया। हम तो शोहदा अलन्नास है, अल्लाह ने फरमाया उम्मत मुहम्मदिया शोहदा अलन्नास है, लोगों पर गवाही देने के लिए दुनिया में उसको भेजा गया है। तो हमसे बड़ा जालिम कौन होगा अगर अल्लाह ताला की गवाही हम भी छुपा लें। तो दावत जो है वो क्या है, लोगों तक की दीन पहुंचाना क्या है, अल्लाह ताला की तरफ से दी गई गवाही का फरीजा अदा करना। अल्लाह ने हमको गवाह बनाया है, हमको दुनिया में पहुंच कर एक एक चप्पे में बसने वाले इंसानों को बताना है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। अगर ये काम हम नहीं करेंगे तो गोया हमने भी अल्लाह ताला की दी हुई गवाही को छुपा लिया और इसको बहुत बड़ा जुल्म करार दिया है। यहूदियों से कहा जा रहा है, लेकिन मैंने बार बार ये बात कही है कि यहूदियों का को जो आईना दिखाया जा रहा है उसमें हमको अपना चेहरा भी देखना है कि जो गुनाह, जो गलतियां, जो जराइम यहूदियों से सरजद हुए कहीं वो हमसे भी तो सरजद नहीं हो रहे। फरमाया गया जो उस शख्स से बड़ा जालिम कौन होगा जो अल्लाह ताला की तरफ से जिस गवाही का उस मुतालबा किया गया था कि वो दे उसने छुपा लिया। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून, और जो कुछ भी तुम कर रहे हो अल्लाह उससे गाफिल नहीं, अल्लाह तुम्हारे अमाल को देख रहा है। एक जो है वो खौफ दिलाया जा रहा है कि अल्लाह ताला गाफिल नहीं है, अल्लाह ताला तुम्हारे अमाल से वाकिफ है और अल्लाह ताला तुम्हारे अमाल का तुमसे मुहासबा करेगा। यानी अल्लाह ताला गफलत जो है उसकी नफी अल्लाह ताला से की जा रही है। और अकीदे का एक जो है बहुत अहम उसूल है कि अल्लाह ताला से जब किसी सिफत की नफी की जाती है, जिस सिफत की नफी की जाती है बुरी होती है, तो उससे मुराद होता है उसके जिद का इस्बात कमाल दर्जे में। जब अल्लाह ताला से किसी सिफत की नफी की जाती है तो सिर्फ नफी क्योंकि कोई कमाल नहीं होता, इससे पहले भी ये अकीदे का उसूल में बयान कर चुका हूँ कि अल्लाह ताला से जब किसी सिफत की नफी की जाती है तो वहां सिर्फ नफी मुराद नहीं होती, क्योंकि नफी जो है वो कोई कमाल नहीं है।
नफी के साथ साथ उसके जिद में जो सिफत है उसका कमाल दर्जे में इस बात भी होता है। जैसे अल्लाह ताला गाफिल नहीं है, तो गाफिल होना इसकी जिद क्या आती है, इल्म वाला होना। तो गफलत की नफी करने के साथ साथ इल्म का इस बात मुराद होता है कि अल्लाह ताला गाफिल नहीं, यानी अल्लाह इल्म वाला है और कमाल दर्जे का इल्म रखने वाला है। तो अल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून, जो भी तुम अमल करते हो अल्लाह उससे गाफिल नहीं है। तिल्का उम्मतुन कद खलत ला कद खलत, ये उम्मत गुजर चुकी, यानी ये खास तौर पर यहूदियों को खिताब करके कहा जा रहा है कि ये जो उम्मत थी अम्बिया की, जो ये जमात थी अम्बिया की, कद खलत वो गुजर चुकी, चली गई वो, लहा मा का सबक, उसने उन्होंने जो अमल किया वो उनके लिए, यानी तुम उनके अमाल पे फख्र मत करो। अगर तुम बेअमल और बदकिरदार रहे तो उनके अमाल का तुमको फायदा नहीं पहुंचेगा। वला कुम्मा का सब, तुमको फायदा पहुंचेगा तुम्हारे अमाल का। वला तुसअलून अम्मा कानू यअमलून, उन्होंने क्या किया इसका तुमसे सवाल नहीं किया जाएगा, तुमसे तुम्हारे अमाल के बारे में सवाल किया जाएगा। तुम ये फख्र मत करो मेरे बाप दादा तो ऐसे थे, ये देखो कि खुद तुम्हारा किरदार कैसा है। हाँ, अपने आबाओ और अजदाद पे फख्र करके कयामत के दिन कामयाब नहीं हो जाओगे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा जहन्नम में जाएगा, हजरत लूथ अलैहिस्सलाम की बीवी जहन्नम में जाएगी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जहन्नम में जाएंगे। तो अपने नस्बतों पे फख्र मत करो कि तुम्हारी नस्बतें किससे हैं, अपने आमाल दिखाओ तुमने आमाल क्या किए। अगर तुम बदकिरदार और बद अखलाक और बेअमल हो तो तुम्हारे आबा अजदाद के आमाल तुमको फायदा नहीं पहुंचाएंगे। लहा मा का सबक वलकुम मा का सब, तुम उस जमात ने जो कुछ किया वो तुम्हारे उनके लिए है और तुमने जो कुछ किया वो तुम्हारे लिए। इसमें भी खास तौर पर उम्मत मोहम्मदी के लिए पैगाम है कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साहबा उनकी अजमतों पर बड़ा उनका जिक्र करते हैं, बड़ी उनसे मोहब्बत और उनसे वफादारी की बातें करते हैं, लेकिन हमारे अमाल और किरदार अगर उनके अमाल और किरदार के मुआफिक ना हो तो सिर्फ मोहब्बत कोई फायदा नहीं पहुंचाएगी। हमारे जमाने में भी होता है ना कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताल्लुक पर, उनके उम्मती होने पर और उनके रिसालत का कलमा पढ़ने वाले हैं, इस पर हमको बड़ा फख्र है, हम इसको बहुत घमंड से बयान करते हैं। ये फख्र किसी फायदे का नहीं अगर हमारा अमल उनके अमल के मुआफिक नहीं है, अगर हम उनके अहकाम के दावेदार नहीं है। असल ये है कि तुमने अपने जो सच्चाई के रास्ते पर चलने वाले तुम्हारे आबा अजदाद थे, जो अल्लाह ताला के अंबिया थे, अगर उनके अहकाम को तुमने नहीं माना तो उनके आमाल तुमको फायदा नहीं पहुंचाएंगे। असल ये कि उनके आहकाम तुम मानते हो कि नहीं मानते हो। इसलिए अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कुल उम्मती यदखुलून अल्जन्ना इल्ला मन अबा, मेरी पूरी उम्मत जन्नत में जाएगी मगर जिसने मेरा इनकार कर दिया वो जहन्नम में नहीं जाएगा। तो साहबा ने पूछा, अल्लाह के रसूल आपका इनकार कोई क्यों करेगा, आपकी उम्मत है तो आपका इनकार क्यों करेगा। वो मैया अबा या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल आपका इनकार कोई क्यों करेगा। फरमाया मन अताअनी दखल अल्जन्ना वमन आसानी फकत अबा, अल्लाह ने फरमाया कि जो से मुझसे मोहब्बत करे, फरमाया जो मेरी इताअत करेगा वो जन्नत में जाएगा और जिसने मेरी नाफरमानी की वो मेरा मुनकिर है, गरचे वो कितनी भी मेरी तारीफ करे, कितना भी मेरे जो है वो मुझसे अपने ताल्लुक को जाहिर करे, लेकिन तारीफ करना ताल्लुक को जाहिर करना कोई फायदे का नहीं अगर आप रसूल के मुती नहीं है। तो यही गलती इनसे भी हुई, इन्होंने अपने किरदार की इस्लाह की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी, बस अपने आबा अजदाद के कसीदे पढ़ते रहे। ये कसीदे फायदा नहीं पहुंचाएंगे अगर तुम्हारा अल्लाह के रसूल सल्लम से तुम्हारा ताल्लुक अमल के दर्जे में नहीं है। मुसलमान भी बहुत बड़ी तादाद में ऐसे होते हैं ना, जुलूस निकालेंगे अल्लाह के रसूल सल्लम की मोहब्बत में लंबे लंबे और नमाज एक वक्त की नहीं पढ़ेंगे, जुलूस निकल रहा है एंड नमाज के वक्त में किसी को नमाज पढ़ने की फिक्र नहीं। तो रसूलुल्लाह सल्लम की कसीदा खानी और रसूल सल्लम की नात कोई फायदा नहीं पहुंचाएगी अगर रसूलुल्लाह सल्लम के दीन पर नहीं चले, उनके अहकाम पर अमल नहीं किया, उनके अवामिर को बजा नहीं लाए, उनके नवाही से इज्तनाब नहीं किया, तो महज नात खानी और कसीदा खानी से जन्नत नहीं मिल जाने वाली। यही गलती तो यहूदियों से भी हुई थी कि वो अपने आबा अजदाद की कसीदा खानी में मगन रहे, उनकी नात खानी में मगन रहे, उनकी अजमत के गीत गाते रहे, पर अपने रास्ते को उनके रास्ते से अलग कर दिया तो वो जहन्नम में जाएंगे। हम भी लाख रसूल की कसीदा गोई करें लेकिन अगर हमने अपने भी रास्ते को रसूल के रास्ते से अलग कर दिया तो हमारे लिए भी जहन्नम। ये सूरह बकरा की आयत नंबर 41 थी। अल्लाह के फजल एहसान से एक साल से ज़ायद का अरसा हो चुका हमारी इस तफसीर को और ये पहला पारा अल्हम्दुलिल्लाह सूरह बकरा की आयत नंबर 41 से हमारा ख़त्म हुआ। इसमें ज़रा सा वक्त इसलिए भी लगा कि इब्तदान जो आयती थी उसको ज़रा हमने तफसील से उसकी तफसीर की, खासतौर पर सूरह फातिहा की तफसीर में। मैंने बताया है आप लोगों को इससे पहले भी कि जो चीज़ें अव्वलीन मरहले में पहली बार आती हैं उनको ज़रा हम तफसील से देख लेते हैं, आगे जब फिर वही बातें दोबारा आती हैं तो बस हम एक नज़र उसके ऊपर दौड़ाते हैं। तो पहले पारे में ज़रा ज़्यादा वक्त सर्फ हुआ लेकिन इंशाल्लाह ताला आगे हम थोड़ा सा अपनी स्पीड और बढ़ाएंगे और इंशाल्लाह उम्मीद है कि सूरह बकरा
बहुत जल्द हम अल्लाह ताला की फजल एहसान से ख़त्म कर लेंगे। अल्लाह ताला कुरान मजीद को ख़त्म करना असल मकसद नहीं होना चाहिए, असल मकसद तो ये होना चाहिए कि जो भी आयतें गुजरे उनको हम अच्छे से समझ लें और हमारे दिल में वो सख्त हो जाए। मेरी भी कोशिश यही होती है कि जो भी आयत गुजरे हम उसको फिर पढ़ें तो कम से कम उसके मानी में कहीं हमारे लिए इगलाक ना रह जाए कि कोई बात हम समझ नहीं पा रहे, हर बात समझ में आ जाए। तफसीर का असल मकसद यही है कि जो भी बात है वो समझ में आ जाए और हम उसको पढ़ें तो फिर एक जो आयत हम पहले से पढ़ते आए थे जब दोबारा पढ़ें तो हम उसको फिर उसके जो अलग अलग मानी के पहलू हैं वो हमारे जहन के अंदर हो। तो आज के दर्स को हम यहीं पर इख्तिताम करते हैं, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं अल्लाह ताला हमको कुरान मजीद की बरकतों से फ़ायदा उठाने की तौफीक नसीब फरमाए। सुभानल्लाहि वबिहमदिही सुभानकल्लाहुम्मा वबिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक।